A very good morning to one and all. I am Ananya, and it is my honor and privilege to welcome you to the PN Oak Memorial Guest Lecture on the occasion of his 107th birth anniversary. My great-grandfather founded the Institute Rewriting Indian History with the aim of righting the wrongs of Indian historiography. His arguments inspired many others to carry out extensive research about India's past. We hope that they continue to spur interest in authentic history. Let this serve as an appeal to the youth. The future is ours, we have only to seize it. The ship of India's historical narrative must be steered responsibly and her course righted. I now invite Aditi Joshi to the mic. I request Santosh Oak to pay respect to Mr. P&O by offering flowers. I now request Ravindra Vaidya to present our Honorable Chief Guest, Mr. Pushpendra Kulashreshtha, with a bouquet. I request Mr. Kulashreshtha ji, Mr. Narasimha Rao ji, Jayashri Vaidya, Vilas Vaidya, and Santosh Oak to light the lamp. I now invite Mr. Subramaniam Chidambaram to recite the prayer. He is an electrical engineer and has done his post-graduation in management from IIM Lucknow. He is currently working as the director of strategy for a leading MNC in India. He has done his ME in Sanskrit, specializing in Vedanta, and has a diploma in manuscriptology. He has studied Ved chanting for 8 years. Mr. Chidambaram, the stage is yours. शारदे करुणानिधे सकलानवाम्ब सदा जनान शारदे करुणानिधे सकलानवाम्ब सदा जनान चारणादि मगीत वैभव पूरित किल दीक्तते शारदे करुणानिधे सकलानवाम्ब सदा जनान चारणादि मगीत वैभव पूरित किल दीक्तते शारदे करुणानिधे भर्मभूषण भूषिते नवरत्न मौलि विराजिते भर्मभूषण भूषिते नवरत्न मौलि विराजिते शर्मदायिनि कर्ममोचनि निर्मलं कुरु मानसं शारदे करुणानिधे हस्तसंधृत पुस्तकाक्षपटी सुधा घटमुद्रिके हस्तसंधृत पुस्तकाक्षपटी सुधा घटमुद्रिके कस्तवास्ति
वर्णने चतुरोनन खचरोथ वाशारदे करुणानिधे सकलानवाम्ब सदा जनान चारणादिमगीत वैभव पूरित किल दीक्त ते शारदे करुणानिधे शारदे करुणानिधे शारदे करुणानिधे। Thank you for the melodious prayer, sir. The truth is our ultimate destination, and historical accuracy the means with which to achieve it. Recognizing the sway that history holds over society is pivotal. Accepting history the way it is currently presented and not questioning it is synonymous to exacerbating the problems that it is riddled with. We cannot remain indifferent to our shared experience as a community, as a country. The British made us victim to cultural bereavement. More than 7 decades after independence, we continue to grapple with the horrors that this uprooting brought upon us. Karl Marx once said, "History repeats itself first as a tragedy, second as a farce." Our contemporary tragedy is not foreign invasions. It is our own ignorance of our glorious past. The truth is still the truth, even if no one believes it, and a lie is still a lie, even if everyone believes it. Bringing the truth to the forefront will most definitely be a long process, but the process must start with recognizing what happened, not whitewashing it. It is the duty of the public to scrutinize. A claim must be backed by authentic proof before it is accorded with the stamp of authority. History is a graph of the deeds of past human societies. We must see that to tamper with this graph is to change the past. Changing the past by altering the truth has unimaginable consequences that send shockwaves throughout society. Our cultural and historical experience is more integral and more powerful than we know, and what we are conditioned to believe. I now request Vivek Oak to brief us about the Institute. Thank you. I'm here to introduce to you Shri Purushottam Nagesh Oak. Astute by nature, a journalist by profession, a historian by hobby, a researcher by accident, a fighter by choice, Shri Purushottam Nagesh Oak, known fondly known as P.N. Oak or Poona Oak, was one of his kind, an institution in himself. Born on 2nd March 1917, exactly 107 years to date, to a Maharashtrian Brahmin family, to Shrimati Janaki Oak and Shri Nagesh Krishna Oak in Indore, Madhya Pradesh. His father used to speak with him only in Sanskrit. His mother used to converse with him only in English. His relatives in Marathi and the town folk in Hindi. This is the reason that he was he had fluency in all these languages right from childhood. He obtained his MA LLB degrees from Mumbai University, worked as a tutor in Ferguson College for a year in Pune, and later joined the army at an age of 24 and got posted in Singapore. He was happily married to Shrimati Sadhana Oak from Baroda, who helped her and was a constant support to him throughout his life and his mission. He has one son and 2 daughters, all settled in Pune. As a student of astrology, he had written in various astrological journals and books on Vedic astrology. He was the organizer of Indian National Army and a co-worker of Netaji Subhash Chandra Bose, and at the end of the World War II, walked back
and hitchhiked from Singapore to Dimapur in Assam. From 1947 to 1974, his profession was mainly in journalism in various institutions, having worked on the editorial staff of Hindustan Times and a statesman as a class one officer in the Ministry of Information and Broadcast, Government of India, and as an editor in American Embassy's Information Service, USIS, all in New Delhi. He was very health conscious. He took a very light diet and practiced Surya Namaskar regularly and daily. His day used to start with Surya Namaskar right at 4:30 in the morning. From 1963 onwards, Shri P. N. Oak has been putting out copious evidence through the research papers, articles, lectures, light shows, and books proving that the historical mansions, gardens, mosques, towers, mausoleums, and townships ascribed to Muslims in India and in reality pre-Muslim property belonging to and built by Hindu rulers. Because of his hobby of visiting historical edifices, it struck him at very odd that Muslim ruled India for over 1,000 years, from 712 to 1857 AD. They are said to have raised mostly tombs and mosques, but no palaces. The other oddity in current history is that the native Indian rulers for 7,000 years, right from Pandav to Prithviraj Chauhan, are not known to have any palaces of their own. After years of concentrated thinking on those two enigmas, it suddenly struck him that historic edifices through the tom-toms has tombs and mosques could be captured, misused, and misadvertised palaces and temples raised by Hindu rulers. That induced him to investigate further, collect evidence, and take a second harder look throughout India, which convinced him that his hypothesis was correct. Since he had discovered a great blunder in Indian history, he wondered whether world history was faultless, and to his shock and surprise, he discovered that the world history too had numerous drawbacks and loopholes. For instance, though there was no Islam before 622 AD, none of the Muslim countries throughout the world teaches any pre-Islamic history in its region. Likewise, no Christian country throughout the world teaches any pre-Christian history. These discoveries nudged him to have found an organization which would teach the world of its pre-Christian and pre-Islamic Vedic Sanskriti heritage. He wrote several books braving the displeasure of his employees of his employers and the ruling government. His books were banned from the library of the parliament. Prosecuted, Shri Oak fought his own case and was pronounced not guilty by the court of law on numerous occasions. He founded the Institute for Rewriting Indian History in 1964, which further grew to be the Institute for Rewriting World History. Mr. Oak was invited for felicitation and lectures by various institutions and individuals. He traveled all over the world and evoked great love for his readers and followers. All his discoveries have so far remained unchallenged. A very caring citizen of the world, a great human being, lived his life on his principles. He breathed his last on December 4, 2007 in Pune amongst his family members. His work and life continues to inspire his friends, followers, and readers. Thank you. Thank you. Given the digital nature in which today's affairs are conducted, a need was felt to digitize Mr. P. N. Oak's research. Storing it on the internet will make it more accessible to people of all age groups.
Dipti Oak has been instrumental in designing and creating a website for the Institute. I now invite Jayashree Vaidya, trustee of the Institute, to introduce our illustrious chief guest and request him to do the honor of launching the Institute's website. I would like to request Madhavi Latkar to display the website. Namaste and welcome. We are happy and grateful to have with us our chief guest, Shri Pushpendra Kulshreshtha. I extend a warm welcome on behalf of all the members who are present here. Although he needs no introduction, as a formality, I need to do so. Shri Pushpendra ji is a well-known journalist and political commentator, an expert in Islamic terrorism on the Kashmir issue and Muslim communalism. Born on 2nd December 1965 in Aligarh, UP, he did his schooling from Lord Minto Circle High School. He did his graduation in political science and post-graduation in journalism, all from Aligarh Muslim University. He has worked with the Sunday Mail, Sahara TV News, BBC World Services, and also with Pakistan's first private news channel, Aaj TV, as its India correspondent for 12 years. He played 7 national roller hockey championships. He has served as elected Secretary General of the Press Club of India for 4 consecutive years, from August 2006 to October 2010. The main reason we have invited him here is not because of these qualifications. Unhe invite karne ka mukhya karan ye hai ki jo josh, jo junoon aur jo jazba aur jo zimmedari humne apne pitaji Shri Poona Oak ji mein dekhi thi, wahi sab gun aunshatmak roop mein aap mein paaye hain. Unki ojasvita, सत्यनिष्ठा और प्रभावी वाणी से कोई अनछुआ नहीं रह सकता था. उनके विचार और जीवन हर एक को एक सीमित दायरे से बाहर निकलकर अपने स्तर को ऊंचा उठाने को बाध्य करते हैं. उन्हीं के स्मरणार्थ में पुष्पेंद्र जी से निवेदन करती हूँ कि आप इन प्रबुद्ध श्रोताओं को संबोधित करें. जोरदार तालियों के साथ स्वागत करें पुष्पेंद्र जी. He will launch the website and then he will address you. Your website launch ki jo formation. Please go ahead. So we will show the website now. We have created the new website pnoak.org. So as you can see, it will have all the information regarding Shri P.N. Oak and his work. So on the home screen, it will have his information. Then so this website, it will have its his biography. You can go through this. Here, the information about his institute, which he has started, Institute for Rewriting Indian History, and
there are some articles. So there is this article on the Taj Mahal history and architecture. Then there is his books. So this is the list of the books, all the books that he wrote. It is like you have these English books in English. The main one, the first one is the Taj Mahal is Tejo Mahal is Shiva Temple. Then you have the other ones. World Vedic Heritage, A History of Histories, and many others. There are Marathi books, Jagatik Itihasatil Khandare, Hindustan Che Dusre Swatantra Yuddha, and many more like. Then there are Hindi books, Hindi language books. Taj Mahal Mandir Bhavan hai. So this website gives you a list of his books. There are videos related to either his videos or someone who has spoken about him. So also we have one video created by Srimati Jayashree Vaidya, which is summarizes his research on the Taj Mahal or his Tejo Mahal. So it tells about all the research slides and the photos and the logic behind it in the video format. Then there are his videos also. Shri P.N. Oak's lecture at Mumbai, his speech at London, which he had talked about the World Vedic Heritage. Also, we will be showing a few excerpts from these P.N. Oak's video. So we will show just the small part of excerpts from the videos. Here in the one of the links, we have a Taj Mahal related link. So it gives you some of the facts and the slides which are there. So the Taj Mahal area, then many more of his research, which is also included in his books, that is in one of the links on the website. So like all the records like that. Now I will show you some of the video excerpts from his. It so happened that last time when I came to England in 1977, I met one Krishnanand. And he said he often goes to deliver religious discourses to Ethiopia. And one time when he was going, he asked him some Indian merchant there to arrange an interview with the Emperor Haile Selassie. So he said, when that engagement was fixed, I thought, what present should I give? So he asked some of the Gujarati people there as to, have you got a copy of the Ramayana? So they said, we don't have it in Sanskrit, but we have it in Gujarati. So he said, doesn't matter, because after all, he is a Christian, you know, Emperor, what can he understand? I will only give him the Ramayana, wrapped up in a silken cloth. So he borrowed a Ramayana and wrapped it up in a fine silken scarf and presented and said, Your Majesty, last time when I came to England in 1977, I met one Krishnanand. And he said he often goes to deliver religious discourses to Ethiopia. And one time when he was going, he asked his some Indian merchant there to arrange an interview with the Emperor Haile Selassie.
So he said, when that engagement was fixed, I thought, what present should I give? So he asked some of the Gujarati people there as to, have you got a copy of the Ramayana? So they said, we don't have it in Sanskrit, but we have it in Gujarati. So he said, doesn't matter, because after all, he is a Christian, you know, emperor, what can he understand? I will only give him a Ramayana wrapped up in a silken cloth. So he borrowed a Ramayana and wrapped it up in a fine silken scarf and presented and said, Your Majesty, I am presenting to you the most sacred thing of our India. So he said, what is it? So he said, it is the story of Ramayana. Oh, that is nothing new to us. Negro Emperor Rastafari tells Krishnanand that is nothing new to us. We are Kushites. We belong to the Kusha Empire, and Kusha was the son of Ram. So this Krishnanand, he said, I felt so shocked and shamed that I thought I was going to tell him something new, but he said, we are ourselves followers of Kusha. Then he said, I immediately went to a shop and asked them for a book of history which they teach to 8th standard or 10th standard students. And there it was written that all the Africans are Kushites, followers of Kusha. So that was just a glimpse of how he used to look, how he used to talk. And there are many more videos, but the recording is not so, it's a very old video and the recordings are not clear. So we are going to make some audios and let you know about his research on the website. Thank you very much. Now, Pushpendra. Aap sabka bahut bahut dhanyawad. Ek lambe safar mein ye pehla aisa mauka hai jahan ek ऐसी पर्सनालिटी, प्रतिभा, शख्सियत जिनके बारे में आज उनकी जन्मदिन पे मुझे ये मौका मिला है. मैं भी बहुत उतना ही जानता था जितना पीएम ओक साहब को छुपाया गया, उससे ज्यादा मेरी बहुत जानकारी नहीं थी. दिल्ली के एक प्रोग्राम में जब सुभाष चंद्र बोस जी की मूर्ति लगनी थी, तब मेरी जयश्री जी से मुलाकात हुई. तो पीएन ओक साहब के बारे में बहुत बार सुना था सिर्फ हमने, और बहुत ज्यादा जानकारी भी नहीं थी. और नॉर्थ इंडिया में कोई हिस्टोरियन थे, वो कैसे थे, क्या थे, ये बहुत नहीं पता था मुझे. लेकिन आज मुझे लगता है कि एक शख्स LLM करे, लॉ करे, जर्नलिज्म करे, आर्मी में जाए, INA में हो, हिस्टोरियन हो, गवर्नमेंट जॉब हो, इस सब के बावजूद भी वो राष्ट्रवादी हो, ये बहुत बड़ी बात है. क्योंकि हमारे यहां जैसे जैसे डिग्री मिलती है, वैसे वैसे आदमी झूठ बोलना शुरू करता है. जितनी बड़ी डिग्री उतनी बड़ा झूठा होता है. और डिग्री बचाने के लिए लोग कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाते हैं. अगर भारतीय सभ्यता को देखें आप, तो ओक साहब का पहला ऐसा चरित्र मिलता है कि जो लोग अपनी मार्कशीट या अपनी डिग्री की चिंता बहुत करते हैं, वो कभी राष्ट्र को बचाने आगे नहीं आते हैं. ओक साहब का INA के साथ इतना क्लोज संबंध रहा होगा, ये मुझे सच में नहीं पता था. लेकिन जयशीर जी ने मुझे यहां आमंत्रित करके पूना के प्रबुद्ध लोगों के बीच में अपनी बात कहने का मौका दिया, इसके लिए मैं उनका और उनके परिवार का धन्यवाद करता हूं. महाराष्ट्र का नाम आता है तो दो बड़े नाम आते हैं, छत्रपति शिवाजी महाराज और स्वतंत्र वीर सावरकर. छत्रपति शिवाजी के बारे में शायद हम लोग इसलिए जानते हैं
क्योंकि नॉर्थ इंडिया में महान महान हिस्टोरियन पैदा हुए हैं, अद्भुत लोग हैं, ना ऐसे पैदा हुए हैं और ना भगवान करे ऐसे दोबारा पैदा हों। अजब अजब गजब कहानियां लिखी हैं और कैसे सत्ताओं के चाटुकार जब हिस्टोरियन बन जाते हैं तो आने वाली पीढ़ियों का कितना नुकसान होता है, इसकी जीती जागती मिसाल है। क्योंकि हमारे समाज में भी किसी को हीरो मानने से पहले उसके अंदर ऐसे ढूंढते हैं जैसे लड़की के लिए वर, और तरह तरह के उसमें चीजें निकालने की कोशिश करते हैं जो उसका मेन एजेंडा होता है, जिसके कारण वो जाना जाता है, उसके अलावा सब कुछ ढूंढते हैं उसमें। और जब समाज को सिर्फ सुनने की बीमारी हो जाए और बोलने में समझता हो कि अगर मैं कुछ बोलूंगा तो ये पद चला जाएगा, लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, मैं एकदम लीक से हटके बात कह रहा हूं, मैं अलग थलग ना हो जाऊं, उस कारण से चुप रहना भी एक समय में बहुत बड़ा पाप होता है। छत्रपति शिवाजी को बारे में कुछ भी कहना सूरज को दिया दिखाने जैसा है, लेकिन मैं उस विश्वविद्यालय में पैदा हुआ हूं जहां आइडिया ऑफ पाकिस्तान पैदा हुआ था, इसलिए ये बातें पता नहीं क्यों हमारे डिस्कोर्स में नहीं आती, और आती भी हैं तो लोग ये समझते हैं कि अच्छा ये उनके बारे में कह रहे हैं, अच्छा ये कोई आरएसएस का आदमी होगा, ये विश्वहिंदू परिषद का होगा, ये राइट विंगर होगा, तो ये ऐसे टैग हैं कि इनके लगाने के बाद फौरन आप अपोलॉजिस्ट को, नहीं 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 नहीं, मैं उनका नहीं, ये एक बीमारी है। आप हिस्ट्री की बात कह रहे हैं, इस देश की पूरी शिक्षा व्यवस्था भारत देश की पहचान, उसकी परंपराएं, उसके सरोकार, उसके विपरीत खड़ी हुई है, और सब लोग इस पे बात करते हैं लेकिन जो मेन जड़ है, भारत को आजाद हुए कोई 70-75 साल हो रहे हैं, सरकारों का काम है उनका गुणगान करना, लेकिन समाज का काम गुणगान करना नहीं होना चाहिए। इन 70 सालों में इस देश में दुनिया की सबसे पढ़ी लिखी कम्युनिटी, उस कम्युनिटी के इस देश में 6 शिक्षा मंत्री रहे, और एक साहब तो 1947 से 1958 तक रहे। 1888 में मक्का में पैदा हुए, 1906 में वो बंगाल भारत आए, अपनी जिंदगी में किसी स्कूल कॉलेज यानी उसके सामने से भी नहीं गुजरे, लेकिन शिक्षा मंत्री बने। फिर उसके बाद में मिस्टर छागला बने, फिर प्रोफेसर नूरुल हसन बने, जिनके शागिर्द अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय में हिस्ट्री में हैं, जिनका नाम बहुत लिया जाता है इस देश में, उनका नाम है, जीवित हैं अभी, और मैं खुश हूं कि मैं यूनिवर्सिटी छोड़ने के बाद जब इस देश भर में बोल रहा था तब वो जिंदा हैं, तो मैं इसलिए खुश हूं कि जिंदा हैं, कम से कम मैं जो बोलूं उनके कान तक जाए बार बार, और उन्हें अपने जिंदा होने पर शर्म हो। उनका नाम है प्रोफेसर इरफान हबीब। इरफान हबीब अपनी मॉडर्न हिस्ट्री की किताब में, क्योंकि वो तो महान ज्ञाता थे, वो शिवाजी के समय के हैं, जब शिवाजी का युद्ध हो रहा था तो वो खड़े हुए देख रहे थे, लेकिन जिंदा हैं अब तक। उन्होंने अपनी मॉडर्न हिस्ट्री की किताब में लिखा है, और ये हम सब के लिए शर्म की बात है, और खासतौर से महाराष्ट्र के लिए, यहां के पॉलिटिशियन बड़े बड़े, एक से एक बड़ा मराठा दिल्ली में भी गया, दिल्ली में हुई मैं जाने के बाद पता नहीं क्या हो जाता है 10 जनपद पहुंचते पहुंचते,
और यहां वो इतने बड़े मराठा हैं कि उनको लगता है उनके मराठाओं के ऊपर कुछ बात कह दी जाए तो पूरे देश में आग लग जाएगी। आज तक मैंने न महाराष्ट्र से सुना, न मराठियों से सुना जो हिंदुस्तान दिल्ली के बाहर हैं या विदेश में। आप अपने आइकॉन के बारे में इमोशनल होइए ये एक अलग बात है, लेकिन आपके उस आइकॉन के बारे में झूठ लिखा जा रहा है और कोई इसको काउंटर नहीं कर रहा। बड़े सारे अखबार निकलते हैं यहां से। आज भी आपका बच्चा अगर यूपीएससी के एग्जाम में बैठेगा, और मुझे बताया जब मैं कल यहां आया तो पता चला कि यहां 200 बच्चे आए हुए हैं जो देश के व्यवस्था में अलग अलग जगह बैठेंगे। मैं बड़ी उम्मीद में था कि शायद कुछ आ जाए तो मैं उनको भटका सकूं, लेकिन चलिए, यूपीएससी के अंदर मॉडर्न हिस्ट्री का पेपर अगर कोई बच्चा लेकर के पढ़ेगा और उस पेपर में उसको पास होना पड़ेगा, और उस पेपर में अगर ये सवाल आ जाए राइट समथिंग अबाउट छत्रपति शिवाजी, तो जो किताब लगाई गई है, जो प्रेस्क्राइब्ड किताब है, वो इरफान हबीब की है। और इरफान हबीब की किताब में वो लिखते हैं शिवाजी वॉज ए माउंटेन रैट, किसी मराठी के सम्मान में चोट नहीं लगती, इसके लिए सड़कें नहीं बंद होती हैं, लेकिन मराठा आंदोलन, ये आंदोलन, वो आंदोलन दुनिया का हो रहा है। ना हमें सम्मान पे चोट लगती है, ना हमको कभी शर्म आती है कि कैसे हो सकता है कि ये आज तक इस देश में किताब में वो जिंदा है। और आपका बेटा अगर यूपीएससी में क्लियर करना चाहता है मॉडर्न हिस्ट्री का पेपर, तो उसे यही लिखना पड़ेगा। कोई हिस्ट्री का पेपर देते वक्त पेपर फाड़ के बाहर निकले कि मैं ये पेपर में नहीं लिखूंगा, ये सबसे बड़ा झूठ है। इतना भी करेज नहीं है, क्योंकि एक चांस बेकार हो जाएगा। अगर कोई एक चांस बेकार करता तो दुनिया में खबर बनती है। हिस्ट्री मेरा कभी सब्जेक्ट नहीं रहा, लेकिन यह है तो जिस देश में अपने रहते हुए हम शिवाजी के बारे में ये किताबों में पढ़ रहे हैं और आज भी पढ़ रहे हैं, ऐसा नहीं है कि कुछ बदल गया है। सड़क तो चौड़ी हो गई है, हाईवे तो बन गया है, लेकिन देश के भविष्य का हाईवे जो है वो आज भी वही है। इसलिए जिंदा कौमें इस बात पे जिंदा नहीं रहती हैं कि आपने कितनी बड़ी बड़ी बिल्डिंगें बनाई हैं, कितने हाईवे हैं, कितने एयरपोर्ट हैं। ये समय का काल है, कभी हाईपोर्ट अच्छा बनेगा, कभी टूटेगा, फिर नया बनेगा, कभी चौड़ा होगा, लेकिन जो समाज अपने इतिहास को नहीं जानता वो राष्ट्र गर्त में चला जाता है। इसलिए मुझे छत्रपति शिवाजी महाराज, बहुत कुछ अब हो रहा है, और क्योंकि छत्रपति शिवाजी महाराज के बारे में देश भर में बहुत सारी अलग अलग जगह लोग उनको जानते हैं, तो बहुत कुछ यहां से निकल के दिल्ली भी गया, दिल्ली के आगे भी गया। उनके नाम से उनका लिटरेचर हिंदी में, इंग्लिश में अवेलेबल था, तो ज्यादातर लोगों ने पढ़ा। एक और महाराष्ट्र का बहुत बड़ा नाम है, और ये मेरी अपनी रिसर्च कहती है, अगर बौनों के बीच में कोई बहादुर पैदा हो जाए तो बौने मिलके उस बहादुर को मार देते हैं, क्योंकि बौनों की लड़ाई का कोई नियम नहीं होता, और महान और कुछ अकोटी का आदमी कुछ नियमों पे जिंदा रहता है, वो छोटे मोटे लोगों पे ध्यान नहीं देता। इसलिए आप इस देश में जितने भी पुरुषार्थी लोग थे, मैं छत्रपति शिवाजी के दौर की बात अभी नहीं करना, पटेल, सावरकर, सुभाष, ये तीनों लोगों को अपने ही लोगों ने मारा। यानी पटेल को स्थापित करने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा जुर्म महात्मा गांधी ने किया। ये वो क्रिमिनल लोग हैं कि अगर आप गांधी का नाम लेके कोई बात कहेंगे, ओहो हो, गली गली में गांधी जिंदा हो जाता है। ऐसे लगता है ये गांधी के असली वारिस यही है, क्योंकि गांधी सत्ता तक पहुंचाने का एक रास्ता है। गांधी को झूठ के नाते बेच करके आगे बढ़ने का रास्ता है, इसलिए गांधी एक मार्केटिंग
की चीज बन गया है। ये वो देश है जिसमें भगवान राम को गाली देना फ्रीडम ऑफ स्पीच है, मां सीता के बारे में कोई गंदी बात लिख देना, चौराहे पे खड़े होकर गाली दे देना, ठीक है, कोई बात नहीं है। लेकिन सावरकर को गाली दो, गांधी को जरा सा कुछ कह दो तो पूरे देश में आग लग जाती है। गांधी के बारे में उनसे कोई इस बात का डिसएग्रीमेंट नहीं है कि गांधी ऐसे थे या वैसे थे, लेकिन अब तो लंबा समय हो गया उन चीजों के ऊपर चर्चा भी ना हो, इस डर से कि समाज में बहुत सारे लोग चिल्लाना शुरू कर देंगे, तो फिर समझ लीजिए कि आपको कोई बचा नहीं सकता है। आपकी जनरेशन एक के बाद एक निकलती चली जाएगी, नौकरी करेगी, पैसा कमाएगी और बड़े पैकेज पे अमेरिका चली जाएगी, और भारत के अंदर कोई खड़ा नहीं होगा इसको बचाने के लिए। हम सब ने एक लंबे कालखंड से झूठ बोलने और झूठ सुनने की जबरदस्त तकनीक अपना रखी है, और कोई उस बात को जरा कह दे, हल्का सा टच भी कर दे, तो चारों तरफ ऐसा बवाल लगेगा जैसे गांधी जी को पता नहीं क्या कह दिया। और कोई चीज ऐसी नहीं है कि भाई कोई 1948 या 1950 इतना पुराना हो गया है कि उसका इतिहास नहीं मिल रहा, सब कुछ अवेलेबल है। लेकिन हमारा थॉट प्रोसेस ऐसा कर दिया है कि हमें सत्ता से कुछ चाहिए तो ये करना ही करना है। गांधी जी ने ये बात, मैं इस रेफरेंस में कह रहा हूं कि पीएन ओक साहब जैसे महान योद्धा जिन्होंने इतना वेरिएशन में काम किया हो, खुद मैं जर्नलिस्ट रहा हूं, जर्नलिज्म भी किया, लॉ भी किया, एनआईए में आईएनए में भी गए, आप हिस्टोरियन भी थे, सरकारी जॉब भी किया, लेकिन ये देश पीएन ओक के बारे में नहीं जानता। और पीएन ओक का नाम लेने का मतलब अरे अरे छोड़ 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 वो, अरे यार वो तो संगवंग के लोग थे। 1946 में 6 ऐसी घटनाएं हैं जिसको आप अगर क्रोनोलॉजी में रखेंगे तो आपको शॉर्ट में समझ में आ जाएगा कि जो आप फ्रीडम मूवमेंट का इतिहास पढ़ते हैं, और इरफान हबीब के साथ में एक और एक महान महिला है, कमाल की है, नाम तो बताई दिया आपने, वो खुद अपनी किताब में लिख रही हैं कि भारत कैसा था ये जानने के लिए इंग्लैंड गई थी, और जो माउंटबेटन के वारिस थे उनसे पूछ रही थी। अब ऐसे लोगों के बारे में कहां से शुरू की, और ऐसा उनको बना दिया गया है समाज में कि जैसे ही आपने कुछ बोला, अरे साहब ये राइट विंगर लोग हैं, ये पढ़े लिखे लोग नहीं हैं, ये हेट्रेड हैं, ये मुसलमानों के खिलाफ बोलते हैं। हमें मुसलमान के खिलाफ बोलने की जरूरत नहीं है, मुसलमान तो खुद ही अल्लाह के खिलाफ है, हमको बोलने की क्या जरूरत है। इसलिए ४९ में जनवरी, मार्च, अप्रैल, अगस्त और सितंबर, ये 1946 के 4-5 महीने हैं। 1946 में जनवरी में भारत के अंदर 15 प्रांतीय असेंबली थी, प्रोविंशियल असेंबलीज थी, उनके चुनाव होने थे। 1,885 सीटें थी कुल मिलाकर के, उसमें से 492 सीट्स मुसलमानों के लिए रिजर्व थी। चुनाव हुआ, मुस्लिम लीग को 492 सीटों में से 429 सीटों पे मुस्लिम लीग जीती, और बाकी सीटों पे कांग्रेस पार्टी के मुसलमान जीते। और जब ये इलेक्शन हो गया, क्योंकि मुसलमानों ने 23 मार्च 1940 को लाहौर के अंदर मुस्लिम लीग ने एक रेजोल्यूशन पास किया था जो उनका आखिरी रेजोल्यूशन था, उस रेजोल्यूशन में उन्होंने कहा था कि हमें पाकिस्तान चाहिए,
ये मुस्लिम लीग का रेजोल्यूशन है 23 मार्च 1940 का, जो लाहौर में हुआ था, जिसको जिन्ना प्रेसाइड कर रहे थे। तो 1940 की घटनाओं को देखते देखते जब 46 आया, तब तक मुसलमान इस देश का शांत रहा। और जब उस 15 प्रांतीय असेंबलियों का इलेक्शन का रिजल्ट आया तो कांग्रेस पार्टी को मेजोरिटी मिली और उनकी सरकारें बन गई। जैसे ही उनकी सरकार बनी तो हमारे यहां अंग्रेजों का एक प्लान आया और उसमें यह तय कर दिया गया कि हम सत्ता जो है कांग्रेस को सौंपेंगे और कांग्रेस में भी नेहरू जी को देंगे। बिल्कुल ओपन था, ये कैबिनेट मिशन प्लान ने साफ कर दिया था ये बात, और जो हमारे पिताजी थे उनके कान में बता दिया गया। अब पिताजी काम पे लग गए। अप्रैल के अंदर कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद का चुनाव होना था। मैं 40 में कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष झारखंड में रांची से 100 किलोमीटर दूर एक जगह है रामगढ़, कांग्रेस पार्टी का वहां अधिवेशन हुआ और उसमें मौलाना आजाद को अध्यक्ष बनाया गया। और जब वो अध्यक्ष बने तो यह कहा गया कि कांग्रेस पार्टी के पास तो नकली मुसलमान है, असली तो मुस्लिम लीग के पास है, और 2 साल के लिए बनते थे अध्यक्ष। लेकिन कांग्रेस को इस कॉम्प्लेक्स से बाहर निकलने में कि भाई देखिए हम मुसलमानों के ज्यादा हितैषी हैं, तो मौलाना आजाद 1946 तक अध्यक्ष रहे। अब 46 में अंकल सैम का प्लान आ गया था गांधी जी के साथ में। तो 46 में जब चुनाव हुआ, चुनाव के लिए कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष चुनना था, और क्योंकि गांधी को बता दिया गया था कि नेहरू के अलावा हम सत्ता किसी को नहीं देंगे, तो आप सोचिए कि उस जमाने के कांग्रेसी जो लोग आज की राजनीति के कारण कांग्रेस को गाली दे देते हैं, और आज के कांग्रेस को गाली देने में कोई बुरी बात भी नहीं है क्योंकि आज तो कांग्रेस में आलू से सोना बन रहा है, तो उस कांग्रेस इस कांग्रेस में फर्क कम से कम उसमें बड़े बड़े योद्धा थे, ये आज की कांग्रेस उस कांग्रेस को रिप्रेजेंट नहीं करती है। तो उस समय आप सोचिए कि जब कांग्रेस अध्यक्ष बनने के लिए नाम मांगे गए तो कांग्रेस पार्टी ने नेहरू को अपना कैंडिडेट नहीं बनाया, यानी वो आज के कितने बड़े राष्ट्रवादी लोग होंगे कांग्रेस में जो ये जानते थे कि नेहरू इज नॉट कॉम्पिटेंट। तो गांधी जी ने कांग्रेसियों के सामने खड़े होकर कहा कि देखो भाई मेरी पहली पसंद तो नेहरू है, जो अब तक सीक्रेट थी वो उन्होंने उजागर कर दी, और उसके बाद फिर उन्हें जबरदस्ती कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष पद के लिए कैंडिडेट बनाया। उसमें पटेल साहब थे, पंडित जी नेहरू जी थे, पट्टाभी सीतारमन थे, और उसमें आचार्य जेबी कृपलानी थे। आचार्य जेबी कृपलानी ने अपना नाम वापस ले लिया था। और 46 के उस पूरे चुनाव की प्रक्रिया को गांधी जी कितने, अब उसको शुरूड कह दो तो बुरा शब्द है, अभी वायरल हो जाएगा, महाबुद्धिमान थे, ये कहिए तो अच्छा लगेगा। कांग्रेस पार्टी के उस चुनाव की पूरी प्रक्रिया, जब 15 राज्यों से लोगों ने वोट डालकर दिल्ली भेज दिए, तो उसकी पूरी प्रक्रिया को देखने के लिए कि किसके अंडर में यह कराई जाए, तो जो सबसे क्लोजेस्ट थे गांधी के, आचार्य जेबी कृपलानी, गांधी जी समझ रहे थे जितनी बेईमानी मैं करूंगा उतनी ये भी करेगा, लेकिन आचार्य जेबी कृपलानी को सैल्यूट करना चाहिए। आज उनका कोई वारिस नहीं है इस दुनिया में, लेकिन जो वो काम करके गए उसकी ताकत के कारण मैं आपके सामने इस तब मजबूती के साथ बोल पा रहा हूं। चुनाव के डिब्बे खुले, 2 वोट इनवैलिड हुए, 1 वोट आचार्य जेबी कृपलानी कैंप नहीं थे तब भी उनको मिल गया, और बाकी के 12 के 12 वोट सरदार पटेल को मिले हैं। ये सब कुछ अवेलेबल है, इसके लिए कोई किताब इरफान हबीब की नहीं पढ़नी है। ये किताब किसने लिखी है? ज्यादातर होता यह है कि कोई दूसरा कुछ करके जाता है, तीसरा किताब लिखता है, लेकिन जो उसमें उस पूरे इलेक्शन प्रोसीजर को प्रिसाइड कर रहे थे, ये किताब आचार्य जेबी कृपलानी ने लिखी है।
और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने उसको छापा होगा, लेकिन इतने समझदार थे कि उनको लग रहा था कि देश में लोग समझदार ज्यादा ना हो जाएं, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के उस पब्लिकेशन से वो किताब समाप्त हो गई। अब सरदार पटेल को 12 वोट मिल गए तो गांधी जी ने एक छोटी सी चिट लिख के आचार्य जेबी कृपलानी को दी और वो उन्होंने पटेल साहब को बढ़ा दिए। देखिए, जो लोग कद्दावर लोग होते हैं, बड़े लोग होते हैं, स्वाभिमानी लोग होते हैं, वो बहुत घटिया लेवल की पॉलिटिक्स में, उनको लगता है ज्यादा घटियापन हो रहा है तो वो उसको छोड़ देते हैं। वो इतने स्वाभिमानी लोग हैं, आज हैं कि नहीं पता, लेकिन उस वक्त तो थे। तो उस चिट पे लिखा था कि पटेल से कहो नाम विड्रॉ कर ले, यानी जब रिजल्ट आउट हो गया तो कह रहे विड्रॉ कर ले। पटेल साहब ने वो पर्ची ऐसे रख दी। फिर दूसरी महान महान महात्मा गांधी जी, वो क्या है, एक्सपेरिमेंट विद ट्रुथ, एक्सपेरिमेंट विद झूठ। ये सब कैसे कैसे बनाया गया है किसी पर्सनालिटी को। दूसरी चिट पे उन्होंने कहा कि तुम इस्तीफा दे दो, पटेल वहां से उठे चले गए और फिर कांग्रेस पार्टी का जो आदमी अध्यक्ष का कैंडिडेट नहीं बना और फिर आपको उसको एक वोट नहीं मिला, वो भारत का कांग्रेस पार्टी का अध्यक्ष बना और 2 सितंबर 1946 को लॉर्ड वॉबिल ने यूनियन जैक के नीचे क्वीन के प्रति अपनी श्रद्धा और निष्ठा प्रकट करते हुए देश के पहले प्रधानमंत्री की शपथ दिलाई। एवरीथिंग ऑन रिकॉर्ड, कुछ भी ऐसी चीज नहीं है क्या कहते कि ये आपको अवेलेबल ना हो। लेकिन बेहयाई देखिए, बापू भी खुश थे और बापू का चेला भी खुश था। और हमें क्या बताया गया, 15 अगस्त 1947 को देश आजाद हुआ है और पूरा देश इसी को समझ रहा है। वैसे लोग छोटी छोटी बातों पे घंटों बहस करते हैं, ये मैं समाज की कमी कह रहा हूं, सरकारों का अपना एजेंडा होता है। सरकारों पे बहुत ज्यादा टिप्पणी इसलिए नहीं करता कि सरकार ये हो वो हो, जब तक समाज नहीं बदलेगा सरकार नहीं बदलने वाली। इन बातों पे हमारे यहां कभी चर्चा नहीं होती। आप सोचिए कि जो आदमी ब्रिटिश साम्राज्य का लास्ट वॉइस रॉय था, यानी ब्रिटिश इंडिया का लास्ट वॉइस रॉय, 14 अगस्त 1947 तक, वो सडनली सुबह भारत आजाद भारत का, 15 अगस्त 1947 को आजाद भारत का लास्ट ब्रिटिश वॉइस रॉय फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ इंडिपेंडेंट इंडिया हो गया। कितनी खूबसूरत आजादी है ये। और उसके बाद जो हमारे चचा थे फूल वाले, उनकी एक चिट्ठी है मेरे पास, और ये मेरे पास का मतलब नहीं मेरे पास नहीं है, उसे मेरे पास ही ऐसा नहीं है, हमारी टीम के पास है। क्योंकि इस दौर में थोड़ा सा इस सोशल मीडिया ने इंफॉर्मेशन को बड़ा सस्ता कर दिया है, रिसोर्सेज को सस्ता कर दिया है। हम लोगों के जमाने बड़ा महंगा होता था कोई उसी चीज को जानना या कोई किताब खरीदना, उतने पैसे नहीं होते थे। ब्रिटिश पार्लियामेंट के आर्काइव से निकाले हुए लेटर हैं, क्लेमेंट एटली साहब की जो कैबिनेट है उसके निकाले हुए लेटर हैं, 28 अप्रैल 1948। हमारे फूल वाले चचा क्लेमेंट एटली को चिट्ठी लिख रहे हैं और उस चिट्ठी में वो लिख रहे हैं कि लॉर्ड माउंटबेटन साहब का ट्रांसफर बर्मा के गवर्नर के रूप में कर दिया गया है, लिहाजा मैं आपसे अनुमति चाहता हूं, आपका अनुमोदन चाहता हूं
कि भारत के बंगाल राज्य के गवर्नर सी चक्रवर्ती राजगोपालाचार्य को भारत का पहला गवर्नर जनरल नियुक्त करने की मुझे आज्ञा दी जाए। 28 अप्रैल 1948, और नीचे लिखा हुआ है जवाहरलाल नेहरू प्राइम मिनिस्टर ऑफ डोमिनियन स्टेट। पूरा देश इसमें डूबा हुआ है। 15 अगस्त आ गई, हम आजाद हो गए। 15 अगस्त 1947 की कोई डेट इतिहास के अंदर नहीं है कि हम उस दिन आजाद हुए हैं। 15 अगस्त 1947 की डेट के आगे लिखा हुआ है इट्स ए ट्रांसफर ऑफ पावर, या तो इंग्लिश मैं समझ नहीं पा रहा हूं कि ट्रांसफर ऑफ पावर और इंडिपेंडेंस एक ही चीज है क्या? 1954, 1956, 1957 तक भारत की सेनाओं के अध्यक्ष ब्रिटिशर थे। जिस संविधान को लेकर के सुबह शाम बातचीत होती है, यह संविधान गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 की फोटोकॉपी है, जिसे अब दो गुजराती जो हैं लगे हुए हैं उसको कुछ करने में, वो जरा सा कुछ बदलते हैं लोग कहते हैं देखो साहब ये संघ के लोग हैं, ये नाथूराम गॉडसे के लोग हैं, ये संविधान बदल देंगे, और खुद ने क्या पाप किया वो कोई नहीं बताता। आज की डेट तक आज भी भारत की पुलिस 1860 के कानून से गवर्न हो रही है। आज भी 1861 का एविडेंस एक्ट आज भी पुलिस इस्तेमाल कर रही है। जितने उसमें धाराएं हैं उसका भारत की संस्कृति से, यहां के सरोकारों से, यहां की परंपराओं से कोई लेना देना नहीं है। और जाते जाते ये संविधान जो 1950 में बना, अंबेडकर जी ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन थे, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अध्यक्ष थे, उसी संविधान के अंदर एक धारा थी 333। ये कभी सुनी आपने? ये सुनो बताइए, सुनी नहीं सुनी? ये ट्रिपल तलाक की बात नहीं कर रहा मैं, ये 333 नाम की एक धारा थी। इसी सफर में, इस 12-13 साल के सफर में, कोई 10 साल पहले मैंने नासिक के अंदर उस मुद्दे को उठाया। आप कहेंगे कि ये धारा ना हमने सुनी, ये क्या थी, लेकिन संविधान में थी। इस धारा के तहत जो ब्रिटिशर्स यहां भारत में राज करते रहे लंबे समय तक, उसमें से तो जो ऊपर के लोग थे वो तो ज्यादातर चले गए थे, लेकिन मिडिल रैंकिंग जो ब्रिटिशर्स थे या नीचे के लेवल के थे वो यहीं रह गए। बॉस, ये आज हम एक लिविन रिलेशन का फंडा सुनते हैं, उस जमाने भी था, और बहुत सारे ब्रिटिशर्स ने यहां की महिलाओं से शादी कर ली, वो सेटल हो गए। 26 नवंबर 1950 को संविधान हमारा बनके तैयार हो गया। इसलिए मैं कह रहा हूं ट्रांसफर ऑफ पावर की तरफ ध्यान देंगे तो आपको अंदाजा लगेगा कि क्या था। जाते जाते ब्रिटिशर्स, भारतीय महिला और ब्रिटिश पुरुष से जो लिविन रिलेशन में उत्पन्न संतानें थी वो इनका भी इंतजाम करके गए, और उन संतानों को कहा कि ये मालूम है कौन है, ये एंग्लो इंडियन है, और इन एंग्लो इंडियन भारत में रहेंगे तो इनके लिए कुछ करके जाना है ना, असली नहीं तो थोड़ी बहुत नकली तो है लेकिन करना तो कुछ है। तो भारत के अंदर एक धारा डाली गई 333, और यह कहा गया आपसे कि ये जो एंग्लो इंडियन है ये इनके राइट्स की भी भारत के संविधान में जरूरत है, और उसको 333 में वर्णन किया गया, और कहा गया कि जो लोकसभा की आज की सीटें हैं वो 545 है। हमको बचपन में जब हम थे तो उसको बस पढ़ने के लिए पढ़ते थे, इतना ज्ञान भी नहीं था कि 545 सीटें होती हैं, 543 पे चुनाव होता है, और 2 सीटें एंग्लो इंडियन के लिए रिजर्व है। बड़े होके पता चला ये एंग्लो इंडियन है कौन,
और इनके लिए रिजर्व करके गए हैं दो सीटें। तो हमने कहा भाई पता तो चले कि एंग्लो इंडियन कितने हैं, कितनी बड़ी इनकी तादाद है जिसमें दो लोगों को वो आप नॉमिनेट करते हैं। तो ऐसे ही हर स्पीच में बीच बीच में जब ये जिक्र आ जाता था तो पूरी ताकत से रखा हमने, हमारी बात कुछ लोगों ने सुन ली है। और इस दौर में आप अच्छी बात कहेंगे तो कम से कम कुछ लोग हैं पार्लियामेंट में जो सुन लेते हैं और उनके पास साधन बहुत हैं तो वो उसकी रिसर्च करते हैं। 3 साल सुन ली उन्होंने, और सुनने के बाद एक दिन मैंने भारत की संसद में जब लोकसभा की कार्रवाई लाइव हो रही थी तो मैंने सुना कि भारत के कानून मंत्री ने यह घोषणा की कि जो धारा 333 है इसे हम समाप्त कर रहे हैं। अब क्योंकि उनके पास सत्ता के संस्थान हैं, इंस्टीट्यूशंस हैं और पार्लियामेंट में जवाब दे रहे हैं तो उनको उसके साथ में कुछ और भी बातें कहनी जरूरत थी। तब पता चला कि 3 साल पहले संसद में लॉ मिनिस्टर रविशंकर प्रसाद ने कहा कि हम धारा 333 इसलिए समाप्त कर रहे हैं कि हमने पूरे देश में इनकी जब जनसंख्या का पता किया तो ये टोटल 262 है। लेकिन हम बेईमान हिंदुस्तानियों ने क्या किया, हमने देश की हर विधानसभा में दो दो ढूंढ लिए, वहां भी एंग्लो इंडियन आ गए, मगर उनके तो हमारी बात ही नहीं पूरी हो रही थी ना, हमारा सेकुलरिज्म खतरे में पड़ रहा था। तो इस संविधान से लेकर के इस इतिहास से लेकर के आज तक जघन्य अपराध हुआ है, जघन्य अपराध। इस व्यवस्था में एक लॉ का एक्सपर्ट, पत्रकारिता की बैकग्राउंड में पेन चलाने वाला आदमी, INA में जाकर के सुभाष के साथ कंधे से कंधा मिलाकर खड़े होने वाला आदमी, इतिहास की सच्चाई लिखने का उसमें ताकत हो, ऐसे में PNO के लिए जगह कहां है। और यह जगह इसलिए नहीं हुई कि जहां जिस जगह उनकी बेटी रहती है, क्योंकि उनके बारे में कुछ कहने से फायदा नहीं होने वाला आपको, लेकिन बापू के बारे में झूठ बोलने से टिकट जरूर मिल जाएगी आपको। यह मैं समाज से शिकायत है मेरी। फिर आप कहते हैं कि हमारे लोगों ने काम नहीं किया, जिन्होंने काम किया उनके साथ आपने क्या किया, आपके तो आइकॉन ही अलग अलग हैं। एक नमक के लिए यात्रा निकाल रहे थे, दूर पता नहीं यात्रा पर निकला हुआ है। हमारे यहां डिबेट के लिए कुछ भी बातों पर डिबेट करते हैं हम सबसे ज्यादा फ्यूटाइल बातों पर डिबेट करते हैं जो हमारे ताकत में नहीं है, वो ये ऐसा है वो वैसा है, छोड़ दीजिए ना भाई, मैं कैसा हूं और मैं क्या कंट्रीब्यूट कर सकता हूं इस पर कभी बात नहीं करते। और इस दौर में कुछ भी छुपा हुआ नहीं, सब कुछ आपके सामने है, आप देखना नहीं चाहते क्योंकि उसमें आपको लगता है इसमें कोई प्रॉफिट तो है नहीं, इसमें ना तो नाम मिलने वाला है ना कोई पद मिलने वाला है, वाई टू वेस्ट। और ऐसा भी नहीं कि जो लोग ये कहते हैं वो बड़े बड़े पदों पे घूम सड़क पे ही रहे, वो भी आज भी, लेकिन एक एटीट्यूड बन गया हमारा कि हम मंच पे जब खड़े हों तो कोई हमसे नाराज ना हो, कोई हमको राइट विंगर, कोई हेट मॉन्गर ऐसी बातों से न कहे। इस बीमारी ने हमें सच बोलने से रोक दिया है और मैं पैदा ही ऐसी जगह हुआ हूं अल्लाह के फजल से कि कितना भी कुछ हो जाए, दुनिया इधर से उधर हो जाए, अगर मैं गलत बोल रहा हूं तो मेरे पीठ पीछे मेरे सामने एकदम खड़े होकर के कही है। हां यह तो हो सकता है कि 100 बातों में से हो सकता है कहीं 24 की जगह 25 मेरे मुंह से निकल गया हो, इतना तो आप ह्यूमन एरर पे दे सकते हैं। और इस 12 साल के सफर को इसलिए नहीं कर रहा कि मुझे कुछ लेना लाना है, देने वाले बड़े परेशानी में, लेने कोई तैयार नहीं हो, क्योंकि ये जो आजादी है ये गोल वाली बिल्डिंग में जाने के बाद समाप्त हो जाती है, उसका कोई फायदा नहीं है, वहां जाने के बाद कुछ और ही बोलना पड़ेगा, इसलिए बोलने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। इसलिए इसमें सिर्फ एक ही एजेंडा है, जिस दिन भी किसी विषय को सामाजिक जीवन में रखा और पूरा गलत कोई साबित कर दे वो ही मेरी आखिरी स्पीच होगी। ये कोई मेरा प्रोफेशन नहीं है कि बोलना है तो कुछ भी बोलो, आजकल लोग कुछ भी बोल रहे हैं, उनकी मजबूरी हो सकती है मेरी नहीं। मैं जहां हूं
मैं संतुष्ट हूं। सड़क पे कोई थ्री व्हीलर वाला पहचान लेता है, मैं कहता हूं मैं प्रधानमंत्री से भी बड़ा हूं, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसलिए यह दौर भी बहुत लंबे समय तक नहीं चलने वाला, जो आप समझ रहे हैं कि अब यह हो गया है तो यह चलता रहेगा, माफ कीजिएगा ना, यह पॉलिटिकल स्लोगन हो सकता है कि यह सही समय है, यह पॉलिटिकल स्लोगन हो सकता है, लेकिन यह समय बहुत लंबे समय तक आपके पास नहीं रहने वाला। क्योंकि आपको लगता है कि हम इसलिए बोल पा रहे हैं कि सत्ता बदली है, ये नैरेटिव गलत है। ठीक है, पॉलिटिशियन को सूट करता है, उन्हें बोलने दीजिए, उनका अपना मामला है। पॉलिटिक्स में यही बोला जाता है, सच कम बोला जाता है और झूठ को सच ज्यादा साबित किया जाता है। वो दुनिया में है, कोई हमारे यहां नहीं हो सकता। लेकिन समाज को, राष्ट्र को चलाने वालों को कभी भी झूठ बोलने की इजाजत नहीं है। क्योंकि राष्ट्र और देश में भी हमने ऐसा मिक्सअप किया है कि हम राष्ट्र को भी राष्ट्र समझते हैं और देश को भी राष्ट्र कह देते हैं, उसमें हमें कोई फर्क नजर नहीं आता है। देश एक भूमि का टुकड़ा है, एक टेरिटोरियल बाउंड्री के अंदर एक लैंड है, उसको आप देश कहते हैं, और उस टेरिटोरी को फौज उसकी रक्षा करती है, पुलिस लॉ एंड ऑर्डर को चेक करती है, जुडिशरी उसको चलाती है, और जितने भी विंग्स हैं कंट्री के या देश के सब पेड हैं, सब पेड हैं, हैं कि नहीं। जो भी सरकारी नौकरी करता है, जो सरकार के अंग हैं, वो सबका तनख्वाह मिलती है। तनख्वाह पे फौजी बॉर्डर पे खड़ा है, तनख्वाह पे पुलिस वाला यहां खड़ा है, तनख्वाह पे जज साहब अपना ज्ञान दे रहे हैं, तनख्वाह पे टीचर पढ़ा, यानी वो सारे अंग पेड हैं और उनका निर्धारण है कि आपको ये करना है, ये करना है, बस, और उसके अलावा उनको कुछ नहीं करना। लेकिन राष्ट्र क्या है, राष्ट्र को कौन चलाता है? राष्ट्र को समाज चलाता है, और समाज आपकी आस्थाओं से, परंपराओं से, सरोकारों से चलता है। और जब समाज 2 रुपए किलो चावल और 2 महीने की बिजली फ्री पे बिकने लगता है, तो फिर आपको ये कोई नहीं बताता है कि इन 70 सालों में जो बात समाज को जाननी चाहिए थी, जो बात आपके पास से उठनी चाहिए थी, इररेस्पेक्टिव ऑफ ब्राह्मण, बनिया, ठाकुर, इररेस्पेक्टिव ये पार्टी और वो पार्टी, उन्होंने वो इंतजाम किया और आपने उसके ऊपर और एक पत्थर रख दिया कि नहीं, हम भी नहीं बोलेंगे। इसलिए 70 सालों में हमारा मुद्दा क्या है ये हमको पता ही नहीं है। हम उसको भले ही किसी पार्टी के मैनिफेस्टो में लागू कर पाए ना, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन कम से कम अगर 80 से 82 सनातनी इस देश में से, उसमें से 10% लोग भी अगर चिल्ला के बोलते तो 22 जनवरी बहुत पहले आ जाती है। लेकिन ये मुद्दा नहीं है आपका, आपके साथ ये देश जो जघन्य अपराध कर रहा है वो भी आपको पता नहीं है, और सारी चीजें आप ये समझते हैं कि ये सरकार का काम है, सरकार का काम नहीं है, आप ही के साथ में दूसरे समाज के लोग रह रहे हैं, वो सरकार पर डिपेंड नहीं है, उन्होंने अपनी थोड़ी सी 16-17% पॉपुलेशन के दबाव में इतनी ताकत दिखाई कि सत्ताएं उनके भरोसे खड़ी हुई है, और हर सत्ता में बैठने वाला चाहता है सब कुछ हो जाए, भाईजान नाराज ना हो, न उनकी लोकसभा में गिनती है, न इस देश के किसी उसमें ऐसा कंट्रीब्यूशन है कि उसे माइनस कर दें तो कुछ हो जाएगा। और भी लोग हैं इस देश में, लेकिन 82 करोड़ आपकी गिनती, सबसे ज्यादा लॉ अबाइडिंग सिटीजन, हाईएस्ट कंट्रीब्यूशन आप इनकम टैक्स में देते हैं, सारे कानून मानते हैं, लेकिन फिर भी सत्ता में बैठने वाले लोगों ने आपके हत्या का इंतजाम कर दिया है, आपके अस्तित्व को समाप्त करने का इंतजाम सत्ता कर चुकी है। लेकिन एक छुट भैया नेता से बड़े बड़े संगठन, महान संगठन, देश के हर कोने में 5-5 घंटे के प्रवचन देते हैं, एक भी बच्चे को सच बात नहीं पता है।
बस चला जा रहा है, वो धुन में चल रहा है, उसकी समझ ही में नहीं आ रहा, वो भाग रहा है, हर आदमी भाग रहा है, बड़ा पैकेज, बड़ी नौकरी, आईएएस बनाओ, पीसीएस बनाओ, ये बस सब कुछ हो रहा है, लेकिन आपकी हत्या का इंतजाम सत्ता के केंद्र में पार्लियामेंट के अंदर हो गया है, लेकिन हम इस पर तो चर्चा करने नहीं चाहते। और जब आप चर्चा नहीं करने तो सत्ताओं में बैठने वाले लोग कभी ये नहीं चाहते कि आपको ये मुद्दे पता चल जाए। और इस डिजिटल दुनिया में आपको ये पता है वो कौन स्टार है, वो नया गाना आया है, वो नया फैशन आया है, ये सब आपको पता है, क्योंकि आपकी प्रायोरिटीज भी दूसरी है। और हम बैठेंगे और कुछ हो जाएगा, अरे यार ये सरकार कुछ नहीं कर रही है, अरे ये नहीं कर रहा। आप 80-82 करोड़ लोग सरकारों के पीछे भाग रहे हैं, सरकार की औकात कितनी है भाई? 400-500 MP वो आपको घुमा रहे हैं, 1.5%, 2.5%, 17%, 0.2% लोग जो हैं वो चुप बैठे हुए हैं, उनको ना तो सत्ता को गाली दे रहे ना किसी को दे रहे, लेकिन जो उनकी इनहेरेंट ताकत है वो दिखाते हैं और उसके बाद सत्ता गिर पड़ती है। हमारे यहां कहा गया कि साहब ये देश सेकुलर है, हम सवाल नहीं करते। किसी ने कहा ये देश सेकुलर है भाई, तो पार्लियामेंट में जब कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की बहस चल रही थी तब भी यह सवाल उठा था कि देश सेकुलर है कि नहीं है। तो अयंगर साहब थे, पंडित जी थे, पटेल साहब थे और अंबेडकर थे, उस वक्त भी हो गए भारत को सेकुलर होना चाहिए। उस वक्त अयंगर साहब, पटेल साहब, नेहरू जी सबने विरोध किया, अंबेडकर ने भी विरोध किया, लेकिन उन वो सब आज अवेलेबल है, आप जाके पढ़ लिए, पार्लियामेंट की लाइब्रेरी में सब अवेलेबल है। वहां कोई ऐसा नहीं है कि एमपी बनने की जरूरत है तभी आप जा सकते हैं। उसमें सबसे तार्किक और फिलोसफिकल जो आर्गुमेंट था वो बीआर अंबेडकर का था। अब बीआर अंबेडकर की मजबूरी हो गई है कि नाम देख करके लोग हम तय करते हैं कि इनकी तारीफ करें ना करें, यह भी एक बीमारी हमारी। अंबेडकर ने कॉन्स्टिट्यूशन असेंबलीज में जब बहस हो रही थी तो विरोध तो किया, लेकिन विरोध में उन्होंने उसके बाद में जो अपने तर्क रखे वो ये कहा उन्होंने कि सेकुलर शब्द ये कहां से आया है, ये कब पैदा हुआ, ये यूरोप के अंदर जो किंग हुआ करते थे वो जब सत्ता के केंद्र में बैठा करते थे तो ज्यादातर मामलों में चर्च से गाइडेंस लिया करते थे। तो जब ये बात हुई और दूसरे लोग जो चर्च को नहीं मानने वाले लोग थे, किसी और मत को मानने वाले लोगों की जब गिनती बढ़ी तो ये होने लगा कि राजा जो है चर्च से गाइड होता है लिहाजा बायस हो जाता है। तब एक शब्द कॉइन किया गया सेकुलर, इसका मतलब ये है कि राजा का कोई, जोर से बोलिए सुनना चाहता हूं मैं, राजा का कोई, ये सबसे बड़ी बात मैंने इसीलिए कहा उसे, धर्म और मजहब में इतना ही फर्क है कि जैसे कीचड़ की नाली और एक समुद्र की तुलना कर रहे हो आप। धर्म हमारे साहित्य में, हमारे संस्कारों में कर्तव्य ड्यूटी को कहते हैं, यह रिलीजन का पर्यायवाची सिनोनिम्स नहीं है। यानी राजा का कोई रिलीजन नहीं होगा, राजा का कोई रिलीजन नहीं होगा, राजा का वो जब सत्ता के शीर्ष पे बैठेगा तो उस अपने रिलीजन ही नहीं है उसका कोई, तो वो फिर जनता के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं करेगा। उस बैकग्राउंड में सेकुलर शब्द यूरोप में आया। और जो लोग बी आर अंबेडकर को दिन रात चिल्लाते हैं बी आर अंबेडकर, उन अंबेडकर ने उस बहस में कहा कि भारत में अनादिकाल से अनेक मतों के लोग यहां आए, उनकी पूजा पद्धति अलग थी, उनके मत मंदिर अलग थे, लेकिन कोई भी ऐसी घटना नहीं है कि उनके मत से और उनके जो मजहबी स्ट्रक्चर थे उसको कहीं भी किसी ने किसी की हत्या कर दी हो, क्योंकि उनका मजहब हमारे मजहब से अलग था। इसलिए भारत के सनातनी हिंदू की नसों में और भारत भूमि में इनबॉर्न सेकुलरिज्म है, लिहाजा शब्द सेकुलर को संविधान में लिख करके संविधान का और भारत का कद छोटा न किया जाए, यह उनका आर्गुमेंट था। लेकिन वही अंबेडकर के चेले, वही सेकुलरिज्म के चेले, वही गांधी के चेले
26 नवंबर 1950 के संविधान जिसमें सेकुलर शब्द रिजेक्ट कर दिया गया था, एक देश के 35 लोग, एक बहुत बड़ा देश है, आज भी है, उस देश के दबाव में, इंटरनल हालात के चलते, उस देश की सबसे बड़ी खुफिया एजेंसी, उसके डायरेक्टर की किताब है, यह किसी हिंदूवादी ने नहीं लिखी है। और उसने अपनी किताब में लिखा है कि भारत की संसद में 35 एमपी उनके पेरोल पर थे। और क्या क्या उस दौर में हुआ है जब आप सोचेंगे तो तब आपको ज्यादा साफ नजर आएगा, फिर आपको यह पार्टी और वो पार्टी नजर नहीं आएगी। 1976 में जब इमरजेंसी देश में लगी हुई थी और ज्यादातर लीडर देश के जेलों में थे, तब एक देश के दबाव में वो प्लान रखा गया और आनन फानन के अंदर 42nd अमेंडमेंट, जो कि पार्लियामेंट में रख के पास तक नहीं हुआ क्योंकि 90% नेता जेल में थे, आपने 42nd अमेंडमेंट रातों रात किया और भारत के प्रियम्बल में सेकुलरिज्म और सोशलिज्म शब्द जोड़ दिया। और फिर हमारे यहां सनातनी हिंदू की अज्ञानता और बेपरवाही है। आज भी उस संविधान में जो हिंदी में ट्रांसलेशन है, आई एम ग्रेटफुल एंड थैंकफुल द वन ऑफ द ग्रेटेस्ट लीजेंड जिसे कह सकते हैं, मुझे तो बहुत नया नया में आया था दिल्ली में, तब मुझे वो मिले थे, मैं जानता नहीं था उस वक्त के इतने बड़े आदमी, लेकिन वो बहुत बड़े आदमी थे। ये बात अलग है कि उनका बेटा राज्यसभा का चुनाव हिमाचल से हार गया है और जज कैसे बनते हैं इसका लाइव डिमोंस्ट्रेशन हमने सुप्रीम कोर्ट में देखा है। उनके पिताजी एलम सिंघवी साहब से इंदिरा गांधी ने कहा कि सेकुलर शब्द का हिंदी ट्रांसलेशन क्या होगा, उन्होंने किया, लेकिन पूरा देश, मैंने कहा ना, सुनी सुनाई बातों का प्रॉब्लम है हमारा और आपका। एलम सिंघवी ने सेकुलर शब्द का जब हिंदी में ट्रांसलेशन किया है तो उसे कहा है पंथ निरपेक्ष, लेकिन हम सबको बता दिया गया सेकुलरिज्म का मतलब है धर्म निरपेक्ष। अब अगर राजा धर्मनिरपेक्ष हो जाएगा तो अनार्की फैल जाएगी क्योंकि वो अपना कर्तव्य नहीं करेगा। सेकुलर शब्द के हिंदी का अनुवाद धर्मनिरपेक्ष नहीं किया गया है ओरिजिनल संविधान में, उस वक्त तो था नहीं, 76 में उसमें पंथ निरपेक्ष लगा है, लेकिन सब धर्मनिरपेक्ष। और जब आप धर्मनिरपेक्ष बोलते हैं तभी आप ये कहते हैं कि राजा का कोई धर्म नहीं होगा, राजा का धर्म ही होगा, राजा का मजहब नहीं होगा, उसका पंथ नहीं होगा। एक शब्द कितनी बड़ी गलती कर सकता है, पूरा समाज 100 करोड़ लोगों का यही समझता है कि धर्मनिरपेक्ष हो ही नहीं, आप नहीं हो सकते, एक पिता धर्मनिरपेक्ष नहीं हो सकता। आपका जो कर्तव्य है एक पिता का, अगर वो अपने कर्तव्य से विमुख हो जाए, पिता घर को न चलाए, बेटा अपने घर की इज्जत को न बचाए, यही तो उसका कर्तव्य है, उस कर्तव्य को धर्मनिरपेक्ष कहते हैं। भगवान का अपना धर्म है, बेटी का अपना धर्म है, मां का अपना धर्म है, पिता का अपना धर्म है, सबके धर्म यानी सबकी ड्यूटीज और सबके कर्तव्य डिफाइन है हमारे समाज में। एक शिक्षक आए बोले मैं तो धर्मनिरपेक्ष हूं, तो भाई यहां क्यों खड़ा है तू, जब धर्मनिरपेक्ष तो भाई यहां क्यों खड़े हो भाई, उसका धर्म है सही टाइम पे आना, सही शिक्षा देना, ये उसकी ड्यूटी है, उसका कर्तव्य है, हमने उसको समतल खड़ा कर दिया। कैसे छोटे छोटे शब्दों से आप मिसगाइड हुए। इसलिए जब पब्लिकली पूछो किसी धर्मनिरपेक्ष का, खट से सब बोले बताते हैं, तब हमारे देश के अंदर धर्मनिरपेक्ष शब्द आ गया। अब यहां से मैं इसलिए मैं कह रहा हूं कि ये मौका है कि ओक साहब ने जो कुछ भी किया है उसको हम ओन करें। बड़े बड़े हॉलों में ये सेमिनार बहुत पहले से होते रहे होंगे, हम पैदा भी नहीं होंगे शायद तब से हो रहे होंगे, लेकिन समय आ गया है कि उनके किए हुए कामों को हम कैसे क्रिप्स, क्योंकि जब आज की जनरेशन से आप जब कम्युनिकेट करते हैं, जो 18 साल का 20 साल का 22 साल का बच्चा होता है,
तो दो चीजों का ध्यान जरूर रखें। आप सब लोग ऊपर नीचे की उम्र से होंगे, मेरे बाल सफेद हो गए धूप में, लेकिन एक बीमारी में सब बड़ों से कहता हूं, ये जो है कि हम बड़े हैं और जब हम बच्चे से कम्युनिकेट, अपने बेटे और बेटी से भी कम्युनिकेट करते ना, तो ये उम्मीद करते हैं कि हमारा बेटी बेटा हमको समझे, और कम्युनिकेट होते हुए तो उसके दिमाग में हो कि अच्छा ये पढ़े। आपको उसको कम्युनिकेट करना है, आप उसके लेवल पे लाइए अपने आप को, और फिर उससे कम्युनिकेट कीजिए तो वो समझ में आएगा। आपने सत्तू खाया है, सत्तू खा करके 5 दिन तक भूखा रहा जा सकता है, उस बेचारे ने मैगी खाई है 2 मिनट से ज्यादा वो टिकेगा नहीं। आप मैगी खाने वाले बच्चे से कम्युनिकेट कर रहे हैं तो 2-3 मिनट में बात समाप्त करें, 2 घंटे भाषण देंगे वो उठ के चला जाए। पीएन ओक साहब ने जो बड़े बड़े काम किए हैं उसको कैसे हम छोटे छोटे टुकड़ों में हम इतना क्रिप्स करें कि पहले यहां रजिस्टर तो हो जाए कि पीएन ओक साहब थे कौन। जब मुझे इतना लंबा समय हो गया जयश्री जी को जानते हुए, तब भी मुझे ये नहीं पता था कि वो हिंदुस्तान टाइम्स में जर्नलिस्ट थे। मैंने इतना काम किया है, हमारी टीम में अनुजधर साहब हैं, प्रोफेसर कपिल कुमार साहब हैं, इन लोगों ने बड़ा काम किया है सुभाष चंद्र बोस के ऊपर, और उस आईएनए के 2 लोग जीवित थे जिसमें से दोनों से मिला, एक अभी जीवित हैं और एक की अभी हाल में ही डेथ हुई है जो उस फौज में थे, और सब लोग जीडी बख्शी साहब वगैरह ने लड़ाई की, भारतीय प्रधानमंत्री से कहा कि भाई अभी 7-8 लोग आईएनए के जीवित हैं, उनको आप एक बार कम से कम, ये जो हमारा 15 अगस्त को जो 26 जनवरी को जो परेड होती है, किसी आर्मी की गाड़ी में बैठा करके उनको आप एक बार निकालेंगे तो बच्चों में भावना होगी। पीएम को समझ में आ गया, तो हम लोग बड़ी मुश्किल से उनको लेके आए, सब कोई 102 साल का था, कोई 99 साल का था, और उनको कैसे कैसे हम लोग गुड़गांव से अलग अलग जगह से लेके आए, थोड़ी थोड़ी देर में वो बेचारियों की तबीयत ख़राब हो जाती थी, और इसमें एक बड़ा इमोशनल किस्सा है, तो हम लोगों की जिम्मेदारी लगाई थी तो लेके आए हम उनको। तो आप सोचिए कि जब वो उस बड़ी गाड़ी में फौजी में बैठे और सलूट हुआ और प्रधानमंत्री ने सलूट दिया और ये हुआ, और उस सब के बाद में जब वो परेड ख़त्म हो गई तो हम उनको अलग अलग जहां पास में होटल में रखा था। आप सोचिए कि एक साहब उसमें से एक ऐसे थे कि वो होटल में आए, पानी वानी पिया और बोले बस, और 2 मिनट बाद डेथ हो गई उनकी। तो मेरा कहना यह है कि पीएन ओक साहब आईएनए में थे, मतलब ये मेरे लिए सरप्राइज है, मुझे ये बात सच में नहीं पता थी, लेकिन आज के बाद से ये नाम कई जगह पहुंचेगा। तो मुझे लगता है कि आप अपनी बात को जोर से कहें, स्पष्टता के साथ कहें और निडर होके कहें, बड़ी से बड़ी शक्ति नीचे बैठी हो कभी मत डरिए, इसकी चिंता मत कीजिए कि कोई नाराज हो जाएगा, क्योंकि मैंने देखा है ज्यादातर जो बड़े पद पे बैठे होते हैं उनका अकल से कोई वास्ता नहीं होता। पद की पहली गारंटी है कि आप महामूर्ख होइए, आप खड़े हो जाइए बैठ जाइए, खड़े हो जाइए बैठ जाइए। ये सरकारी पद मिलने से अगर आप समझते हैं कि आपका कद बड़ा हो गया तो मैं नहीं मानता, जिस दिन समाज ये तय करेगा कि ये बड़ा है वही बड़ा माना जाएगा, तभी असली बड़ा होता है। इसलिए पीएन ओक साहब को कोई पद नहीं मिला, वो उस दौड़ में नहीं थे, सरकार ने रिकॉग्नाइज नहीं किया, उससे क्या फर्क पड़ता है, सरकार की बात छोड़ दिए, इस भारत ने पिछले 500 सालों से भगवान राम को रिकॉग्नाइज नहीं किया तो राम का क्या कद छोटा हो गया, या इस मंदिर के बनने के बाद से राम ज्यादा बड़े हो गए? राम राम थे भाई, आज भी हैं, हजारों साल तक रहेंगे। इसलिए ऐसे करेक्टर अपने बीच में से सुनिए जिनकी गाथा सुनाने में आने वाली नस्लों के अंदर एक भाव पैदा हो कि हम कौन हैं, बेटियों में यह भाव पैदा हो और उनके अंदर से यह गलत फहमी निकल जाए, माओं में यह भाव पैदा हो कि बेटियां समझती हैं कि सुंदरता की निशानी तैमूर की अम्मी है। यह भाव इसलिए है कि आपकी मां ने आपके घरों में कभी बात पैदा ही नहीं हुई कि सुंदरता की निशानी तैमूर की अम्मी नहीं हो सकती, सुंदरता की निशानी अगर ढूंढनी है तो शिवाजी की मां जीजाबाई है। लेकिन ये नैरेटिव कौन बनाएगा भाई, कोई नहीं बनाना चाहता। अरे छोड़ो ना,
कुछ मिल जाए, यहां से मिल जाए, वहां से मिल जाए, और विचारधारा इतनी है कि जो कल तक वहां थे आलू से सोना बना रहे थे वो आजकल विकास कर रहे। तो ये पार्टियां दुकानें हैं, ये सब चलती रहेंगी, कभी ये जीत गए कभी वो जीत गए, लेकिन असली बात यह है कि आपको क्या करना है। आपकी गिनती ज्यादा है, आपके पास ताकत ज्यादा है, आपको कुछ नहीं करना है। अगर 80 करोड़ सनातनियों में से 10 करोड़ सच बोलेंगे तो दिल्ली की सत्ता को इस बात का एहसास होगा कि इस इंडिया गेट पर जहां चचा के रिश्तेदार जॉर्ज पंजम की मूर्ति लगी थी, वो मूर्ति को हटा करके सुभाष की मूर्ति लगी। जिस सावरकर का नाम लेने से हिंदुओं के बहुत सारे ठेकेदारों ने, जिन्होंने सावरकर को समाप्त किया इसलिए कि उनका अपना कद छोटा हो रहा था। सावरकर सावरकर है, कोई उनके नाम को न ले, उनकी हिंदू महासभा को जिन्होंने समाप्त किया उससे सावरकर छोटा नहीं हो सकता। और यह साइंस कहती है कि आप सच को कितना भी नीचे दबा दीजिए, कितना भी छुपा दीजिए, जब सच खड़ा होता है तो इतनी ताकत से और इतना बुलंद खड़ा होता है कि दुनिया उसको फिर नकारती नहीं है। इसलिए वही सुभाष चंद्र बोस, जिनको 1945 में कांग्रेस पार्टी ने एक प्लेन क्रैश में मरा हुआ दिखा दिया था, क्योंकि वो परेशानी का कारण बन रहे थे, क्योंकि उन्होंने ब्रिटिश साम्राज्य को चुनौती दी थी। उन्होंने 21 अक्टूबर 1943 को गांधी का इंतजार नहीं किया, 1939 में कांग्रेस के अध्यक्ष चुने गए, लेकिन गांधी जी किसके इशारे पे काम कर रहे थे, वो गए और इस्तीफा मांग लिया। उन्होंने खुदावर लोग थे, पटेल की तरह चाटुकार लोग नहीं थे, उन्होंने इस्तीफा दे दिया कांग्रेस पार्टी से और समझ गए क्या हुआ था और चले गए, और पूरी दुनिया में यहां से लेकर बैंकॉक से कहां कहां दुनिया भर में गए, और वहां से लौटने के बाद उन्होंने 21 अक्टूबर 1943 को भारत की आजादी की घोषणा की है। आपको ताज्जुब होगा, सुभाष ने रेडियो चलाया, करेंसी चलाई, सेना बनाई, और जब उन्होंने भारत की आजादी की घोषणा दी तो विश्व के 9 देश, जर्मनी, फ्रांस जैसे लोगों ने भारत की आजादी को रिकॉग्नाइज किया, मान्यता दी उस सरकार को। इसलिए मैंने आपको शुरू में कहा 15 अगस्त 1947 को देश का प्रधानमंत्री, डोमिनियन स्टेट का प्रधानमंत्री ग्रेट ब्रिटेन में लिखता है क्लेमेंट एटली साहब को कि मैं अपने देश का गवर्नर नियुक्त कर सकता हूं, इसकी मुझे आज्ञा दी जाए। कौन बहादुर था इसमें से, यही मैं कह रहा हूं ना, आइकॉन नहीं हम बदलते अपने, आइकॉन के अंदर पता नहीं क्या क्या देखने लगते हैं, उसमें खूबसूरती मत ढूंढिए भाई। 1984 में इंदिरा गांधी की हत्या हो गई, ग्रेजुएशन में थे हम, अखबारों में छप रहे भारतीय महिलाएं उनकी हत्या हो गई है, तो उनका बेटा जो हवाई जहाज उड़ा रहा था वो प्रधानमंत्री बना दिया गया। तो महिलाओं के कमेंट थे, ये कोई ऐसी बात नहीं कर रहा, महिलाएं रो रही हैं, कितना सुंदर है बेचारा, कितना भोला लगता है देखने में। अरे भाई, देश का प्रधानमंत्री चुन लो, लड़का चुन लो अपनी लड़की के लिए, मतलब इमोशंस। और कमाल है, हम अगर इस समय इस सरकार के मुखिया के बारे में अगर वो ये कर दे, थोड़ी देर के लिए मान लीजिए, बाप रे बाप, विश्व के तमाम तमाम विद्वान खड़े हो जाएंगे और हमारे यहां हर चौराहे पे एक आदमी ज्ञान देने वाला हो जाएगा अगर ये कर दे गलती से। लेकिन जिन्होंने महापाप किया उनके मरने के बाद भी हम नहीं बोलते, इससे पता चलता है कि समाज अभी भी वहीं खड़ा हुआ है। मोबाइल आपके हाथ में आ गया, मारुति से आप मर्सिडीज में आ गए, लेकिन अंदर से आप वहीं खड़े हुए हैं। 1957 या 58, भारत के पद्म पुरस्कार नागरिक सम्मानों को देने के लिए योजना बनाई गई कि देश में जो लोग अच्छा काम करते हैं अलग अलग क्षेत्रों में उनको ये पुरस्कार दिए जाएंगे। ये शायद 57 में बना, मैं हल्का सा डेट मेरा ऊपर नीचे है, बन गया सा, यस इट वाज इन 54, और उस कमेटी का चेयरमैन प्रधानमंत्री होगा जैसे आज है।
पंडित नेहरू चेयरमैन 1955, पद्म पुरस्कारों की मीटिंग हुई। मीटिंग के बाद नेहरू जी ने खुद अपने आप को भारत दे दिया। कैन यू बिलीव दैट? ये सुना कभी आपने? तो भाई साहब सुनना चाहिए, ये सुनेंगे तब पता चलेगा कि ये कितना बड़ा है। ये तो कम से कम पाप नहीं कर रहा ऐसा। और ये परंपरा खत्म नहीं हुई। 1971 का युद्ध हुआ, बांग्लादेश बन गया, बेटी प्रधानमंत्री, बेटी ने अपने आप को भारत रत्न दे दिया। कोई सवाल उठाया किसी ने? कोई शेम है हमें कि हमारे देश के प्रधानमंत्री इतने बड़े पद, भारत अनंत काल की सभ्यता, सबसे पुरानी सभ्यता, उसके देश का प्रधानमंत्री जिस चीज का चेयरमैन है वो खुद ही ले लेता है और हमें शर्म नहीं है। लेकिन अगर गलती से ये कर दे, ओहो बाप रे बाप, पढ़ा लिखा नहीं है, जाहिल है, ये है, हम इस तरीके के लोग हैं। और ये पद्म पुरस्कारों में भारत रत्न पैदा एक ही परिवार में हो रहे थे। वो जो बेचारा बड़ा मासूम सा था, कितना प्यारा लगता है, उसको जहाज उड़ाते उड़ाते देश सौंप दिया पहले आपने, और फिर उसको भी दे दिया। राजीव गांधी भी भारत रत्न है। इन रत्नों को सजाइए। लोग पूछे ने किस काम के लिए मिला तो बताइए कि चचा कहां बिजी रहते थे, ज्यादातर कहां समय बीत रहा था उनका। इसलिए कि चचा की आस्थाओं को जानने के लिए उन पे आप कमेंट करिए पॉलिटिकली, आई एम नॉट बॉदर, बट एक मॉरल कमेंट करना हूं मैं। 1961 चचा की दोस्त एक, मेरा ख्याल है कि इंडोनेशिया का कोई टापू था, वहां छुट्टी बिताने अकेली गई थी। अब वहां उनको हार्ट अटैक हुआ और उनकी डेथ हो गई। चचा परेशान, चचा इतने भावुक हुए कि एडविना माउंटबेटन इंडोनेशिया के किसी टापू पे छुट्टी बिताते में कुछ हुआ होगा ऐसा, जैसे दिल की धड़कन बढ़ गई और वो बेचारी उनका डेथ हो गई। आप सोचिए कि 61 में उनकी डेथ हो रही है और भारत के प्रधानमंत्री उस महिला को संसद में श्रद्धांजलि की सभा कर रहे हैं। और ये मैं नहीं कह रहा, पंडित जी यानी फूल वाले चचा के जो प्रेस सेक्रेटरी थे, जो आज भी जीवित हैं, बाद में इंदिरा की कौम सरकार में रहे, हमारे बड़े जिगरी दोस्त हैं क्योंकि वो पाकिस्तान के अंदर एम्बेसडर भी रहे, उनका नाम है नटवर सिंह। और नटवर सिंह ने एक किताब लिखी है जिस किताब को जब वो लिख रहे थे, और उस वक्त तक कांग्रेस से रिश्ते उनके थोड़ा तल्ख हो गए थे गांधी परिवार से, किताब लिख रहे थे तो पता चल गया कुछ लोगों के नटवर सिंह किताब लिख रहे हैं, तो वो 22 वाली गई थी फिर उनके घर में, उनको पता था कि कुछ खुलासा हो जाएगा, तो उन्होंने कहा कि मुझे मालूम है आप क्यों आई हैं, लेकिन मैं अब कांग्रेस में नहीं हूं और मैं आपको मायूस ही कर सकता हूं, इसलिए मुझे सब लिखना है। उन्होंने अपनी किताब में वन लाइफ इज नॉट एनफ के पेज नंबर 40 के सेकंड पैरा में ये बात लिखी है, और वो लिख रहे हैं कि किस तरीके से संसद में उस महिला को श्रद्धांजलि दी गई जिसका भारत की संसद से कोई लेना देना नहीं था। इन 1979 में दो डेथ हुई, दोनों डेथ के बारे में नहीं पता। एक देश में उनका नाम बहुत लिया जाता है, वो पॉलिटिक्स में नहीं थे लेकिन इंदिरा के शासन से बहुत नाराज थे, तो उन्होंने पूरे देश में आंदोलन चलाया। बिहार और यूपी के बॉर्डर के पास एक छोटा सा गांव है जिसका नाम है सिताब दियारा, वहां पैदा होने वाले एक शख्स जिनका नाम, जिस मूवमेंट को जेपी मूवमेंट कहते हैं लेकिन उनका पूरा नाम जयप्रकाश नारायण है, उन्होंने एक पूरा मूवमेंट चलाया देश में। ये मैं इसलिए नहीं बता रहा, मुझे अपनी बात को वहां तक ले जाने के लिए मैं रेफरेंस ला रहा हूं ताकि ये ना हो कि मैंने एक तरफा बात की। जेपी साहब 79 में उनकी डेथ हो गई, सरकार आ गई थी जनता पार्टी और फिर उनकी डेथ हो गई। और लंबे समय तक, उस जमाने टेलीविजन नहीं था, रेडियो ही था,
वो बार बार आता था, एक शब्द बहुत आता है, ये मुझे इसलिए याद रहता है कि बचपन में कुछ कुछ शब्द आपके दिमाग में, क्योंकि हम ऐसी बैकग्राउंड में पैदा हुए थे तो हिंदी जीरो थी, वहाँ सब उर्दू ही बोलते थे, तो उसमें बार बार रेडियो में आता था कि उनका रक्तचाप गिर गया है, रक्तचाप ठीक है, तो हम रक्तचाप का बड़ा मजाक बनाते थे, ये क्या क्या चीज़ है, बाद में पता चला ब्लड प्रेशर को और उनकी डेथ हो गई। कुछ लोगों ने यह सवाल उठाया कि भाई जेपी को संसद में श्रद्धांजलि देनी चाहिए, तो कांग्रेसियों ने क्या तर्क किया, भाई जेपी तो संसद के सदस्य नहीं थे, तो जो अपोलोजिस्टिक लोग होते हैं वो सही टाइम पे नहीं बोलते। कोई बोला नहीं कि भाई अगर ये संसद के सदस्य नहीं थे तो एडवीना कब थी, आप अपने देश के उस महान आदमी को नहीं देना चाहते लेकिन एडवीना को आपने दी। लेकिन उसी 79 में नेहरू जी के दूर के रिश्तेदार लॉर्ड लुईस माउंटबेटन की मृत्यु हो गई और वो मौत उनकी एक टूना मछली होती है, उसे खाने से शरीर में विशेष प्रकार की चीजें पैदा होती हैं, उस टूना मछली का शिकार। मैं कुछ भी चीज आपको गलत नहीं बताऊं, मैं कहूं मछली पकड़ रहे थे तो आप कहेंगे मछली, मैंने बताया विशेष मछली, कोई ऐसा नहीं था कि पता आप कल कहें कि भाई तो मछली तो वहां क्यों गए थे पकड़ने। उस जमाने एक मूवमेंट चल रहा था आयरिश रिपब्लिकन आर्मी का, आपको याद होगा वो कुछ हिस्से को अलग करने की मांग थी, तो वहां आयरिश रिपब्लिकन आर्मी का विद्रोह जो है उनकी जो बोट थी उसके नीचे बम लगा दिया था और 79 में वो बम ब्लास्ट हुआ और माउंटबेटन के चिथड़े उड़ गए। कैन यू बिलीव दैट, मैं जो बात आपसे शुरू में की उसको कनेक्ट करने के लिए सारी चीज कह रहा हूं मैं आपसे, ताकि आप ये ना कहें कि बस यही कहा था, मैं बता रहा हूं। 79 में लॉर्ड लुईस माउंटबेटन की हत्या हो गई, भारत की नेवी के दो फ्लीट यहां से गए उनको सलामी देने के लिए। 79 की बात कर रहा हूं, कोई यह भी नहीं कि हजार साल पुरानी बात कर रहा हूं। ये हैं हम, ये सवाल नहीं पूछते हम। आजकल सवाल बहुत पूछ रहे हैं, जो नहीं जानते उस पर भी पूछ रहे हैं। इसलिए आपको जब तक वो कहते हैं ना कि अगर जड़ का पता नहीं है, आप पत्तियों पे पानी लगा करके पेड़ को बड़ा नहीं कर सकते। जड़ अगर सड़ गई है, खोखली हो गई है, तो फिर पूरा पौधा बदलिए, और ये सरकार नहीं करेगी। इसलिए आज अगर पीएन ओक जैसे महान योद्धा भी होते तो शायद मैं समझता हूं कि जो मूवमेंट है ये और तेज होता, क्योंकि वो उनका कहा हुआ शब्द, उस दौर का देखा हुआ शब्द, बोलने वाले की ताकत ज्यादा होती है, बनस्पत उसको पढ़ के हम बोलेंगे तब भी हमको कोई जवाब देना पड़ेगा। आज की डेट में टिल टुडे इस देश के संविधान ने और इस देश की संसद ने 80 करोड़ महाज्ञानी, एक से एक ज्ञानी, एक से एक मठ, एक से एक मंदिर, हजारों संगठन, गली गली, मोहल्ले मोहल्ले, हर विषय पे बोलने वाले, इस्लाम पे बोलने वाले, कुरान पे बोलने वाले, अलिफ का पता नहीं है, नुक्ता कहां लगता है उसका पता नहीं, उसके भी एक्सपर्ट है, बोल रहे हैं, क्योंकि लगता है बोलने से शायद ज्यादा कोई पॉपुलरिटी होती है। मैंने कहा कम बोलो लेकिन इतना बोलो कि जलजला आ जाए, बोले जा रहे हैं जिसका कोई अर्थ नहीं है। संसद ने और संविधान ने भारत के 82 करोड़ सनातनी हिंदुओं को 8वें दर्जे का नागरिक बना दिया है। कभी सुना आपने? और सुना तो आपने क्या कहा, चार लोगों को बताया यार कि जिस संविधान को इस देश की मेजॉरिटी ने लिखित में आपको 8वें दर्जे का नागरिक, संसद ने वो कानून पास किए जो इस देश की सनातनी हिंदुओं के खिलाफ है, इसका भी पता नहीं आपको, क्योंकि जो काम पंडित जी का था वो उन्होंने किया नहीं, वो कथा करा ही चले गए बेचारे। हमको कुछ पता होता थोड़ी ना, हम भीड़ हैं, हम भीड़ की तरह काम सब कर रहे हैं, भाई हम भी करेंगे, कहीं भीड़ से अलग ना हो जाए, किसका डर है भाई। इस संविधान को सेकुलर बनाया 76 में, इस संविधान के कारण, चार कारणों से आप
आठवें दर्जे के नागरिक हैं, और फिर संसद ने बनाया, और संसद ने उस वक्त बनाया जब आपको 24 आवर संसद की कार्यवाही साफ दिखाई जाती थी। यह भी नहीं आप कह सकते कि संसद के अंदर जो कुछ हो रहा था यार कैसे पता चलेगा, नहीं तो पता। अरे भाई साहब, अगर आपको आग लगी होगी तो फिर वही दिखाई देगा जो देखना चाहते हैं आप। और ये चाहते हैं कि यार क्या पढ़ना, इस चक्कर में नौकरी करो, कुछ ऊपर की रिश्वत कमाई करो और मस्त रहो, तो भाई साहब आपको कोई घर पे लाके भी बता देगा तो भी आप कह दोगे मुझे नहीं पता है। संसद के अंदर आपने कभी ये शब्द सुना था कि आप आठवें दर्जे के नागरिक हैं? या हां ना बताइए, कभी आपको एहसास नहीं हुआ? किसी नेता ने, तथाकथित हिंदू कार्यकर्ताओं ने, तथाकथित बहुत सारे कार्यकर्ताओं ने, करोड़ों एनजीओ ने कभी ये बात आपको बताई कि भाई ये प्रॉब्लम यहां नहीं है, यहां है? कोई नहीं बता रहा। और जो बता रहे हैं इससे उनको लगता है कि अब ये हमारी पोल खुल रही है। तो बहुत से संगठन हमको ये कह रहे हैं कि कहते हैं कि हम तो भड़का रहे हैं। तो हमने उनसे पब्लिक मंच पे कहा, अगर हमारे भड़काने से देश जागृत होता है तो मरते दम तक भड़काएंगे। क्या फर्क पड़ता है, चंद लोग नाराज हो जाएं, हो जाएं यार, चंद लोगों से देश नहीं है, ना पुष्पेंद्र से बड़ा ये राष्ट्र है। लेकिन मेरे होते और मेरे जाने के बाद भी आप ये कहें साहब वो आते तो थे, उन्होंने भाषण बहुत दिए, लेकिन ये बात नहीं बताई। ये बिल्कुल वैसे ही है घर में पांच बच्चे हो और पिताजी उन्हें ये ना बताएं कि बेटा तुम्हारा सौदा कर दिया है हमने, और वो सोचते हो ये तो हमारा पिता है, ये कैसे कर सकता है? और पिताजी सौदा कर चुके हैं, और एक दिन उन बच्चों को पता चला, रे तब बच्चे आपको करोड़ों रुपए की दौलत देके जाएंगे, बच्चे आपको गाली देंगे या प्यार करेंगे या आपकी तस्वीर लगाएंगे, उठा के फेंक और देंगे आपकी तस्वीर। लेकिन हमने कहां बताया किसी को? इस संसद ने क्या क्या कानून पास किए? भारत के अंदर 76 में ये सेकुलर हो गया तब भी हम मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए, भारत में सेकुलरिज्म की आड़ में एक मेजॉरिटी माइनॉरिटी का कंसेप्ट क्रिएट किया गया, क्योंकि भारत का संविधान माइनॉरिटी के बारे में तो कुछ कहता है, मेजॉरिटी के बारे में कोई बात ही नहीं कहता। आज इस देश में सिख हैं, आपके बौद्ध हैं, जैन हैं, कुल मिलाकर के पारसी, बौद्ध, जैन, सिख, ईसाई, ये छह कम्युनिटीज इस देश में रहती हैं और ये माइनॉरिटी हैं। और एक और कम्युनिटी रहती है जिसे कहते हैं मुसलमान, वो भी माइनॉरिटी है। कोई बता सकता है कि भारत के अंदर माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी कौन है, कितनी गिनती है, कहां पढ़ी थी, कहां, कौन सा सोर्स है आपके पास? तो मत कहिए ना सर। इस देश में माइक्रोस्कोपिक माइनॉरिटी है पारसी, 35,000 गिनती है, और इस देश में 2.5% 1.5% कुल मिलाकर के बाकी जो माइनॉरिटीज हैं माइनस मुसलमान, टोटल 6% है। उसमें बौद्ध है, उसमें सिख है, उसमें पारसी भी है, उसमें जैन भी है, ये कुल टोटल 6% है, राइट? और हमारे यहां ये घोषित कर दिया भारत की संसद ने 1993 के अंदर कि इस देश में मुसलमान भी माइनॉरिटी में है। और 2011 का सेंसस है, जाके चेक कर सकते हैं, टोटल पॉपुलेशन जो 2011 में थी, अभी 10 ही साल हुए हैं, उसका 17% है, यानी आज की डेट में कोई 23 करोड़ मुसलमान है। ये सरकारी रिकॉर्ड है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा जो म्यांमार से, बांग्लादेश से जो आए हैं, जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि ये देश में 5,02,00,000 इलीगल, म्यांमार, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान से इस देश में 5,02,00,000 लोग इलीगल रह रहे हैं। उनको माइनस करके बता रहा हूं कि 23 करोड़ मुसलमान इस देश में है। कौन से एजेंडे के तहत आपने संसद में उनको माइनॉरिटी में इंक्लूड कर दिया? यूएन का जो चार्टर है, उस चार्टर का 24
पैराग्राफ ये कहता है कि टोटल पॉपुलेशन का 1.5 लिंग्विस्टिक और रिलीजियस ग्रुप ही माइनॉरिटी कहलाएगा, लेकिन 35,000 पारसी, 1.5% ईसाई, 1.5-2% सिख, वो भी माइनॉरिटी, और 22 करोड़ लोग भी माइनॉरिटी में है। कहीं सुना है आपने? और एक नरेटिव बनाया है, ये भी ध्यान रखिएगा। इस देश में देखिए, ये नरेटिव इसलिए कह रहा हूं कि इसको अगर आप तोड़ेंगे नहीं तो आप नेक्स्ट जनरेशन को सही बात नहीं समझा पाएंगे। ये किसी के खिलाफ नहीं है। जब आप ये कहते हैं इस देश में माइनॉरिटी सुरक्षित नहीं, ये बात बहुत बीच बीच में आती है, माइनॉरिटी सुरक्षित नहीं है इस देश में, उसके खिलाफ बड़ा अत्याचार। भाई पारसी का कुछ किया हमने, जैन का किया, ईसाई का किया, बौद्ध का किया, सिख का किया, जो रियल में माइनॉरिटी है उन्हें डर नहीं है, लेकिन 22 करोड़ लोगों को डर लग रहा है, उन्हीं के साथ अत्याचार हो रहा है। हम इस नैरेटिव को बार बार आपसे कहते हैं कि अपनी बातचीत में लाइए, क्योंकि सत्ता से बड़े आप हैं। आप अपने बीच में कहें कि मुस्लिम इज द सेकंड मेजॉरिटी इन दिस कंट्री। देखिए नैरेटिव बनेगा तब, सरकारें का खेल ही यही है। तो इस देश में मुसलमानों को मिलाकर के कोई 7 माइनॉरिटीज हैं, और उनको उन्होंने आपने घोषित कर दिया, और फिर क्या किया, कहा गया कि ये जो माइनॉरिटीज हैं भाई, इनके साथ ये होगा ये नहीं होगा, लिहाजा चर्च, मजार, गुरुद्वारा और जहां वो लटके हैं बगैर मम्मी के, उनसे उनके उन जगह पर चढ़ने वाला आने वाला दान, उसे सरकार नहीं ले सकती। लेकिन सेकुलर भारत में, क्योंकि मेरी गिनती ज्यादा है, ये गिनती ज्यादा गिनती में है, इसलिए मुझे मान लिया गया कि हम मेजॉरिटी हैं, और इसलिए भारत के जितने भी मंदिर हैं अनादि अनादिकाल से, उन मंदिरों का कंट्रोल सरकार के पास है, और सेकुलर देश तो ना तो मजारों से, ना चर्चों से, ना गुरुद्वारों से, कहीं से भी जो भी उनके यहां दान दक्षिणा का पैसा आता है सरकार नहीं लेती। उनकी मजारें सरकार के कंट्रोल में नहीं है, लेकिन भारत के सारे मंदिर सरकार के कंट्रोल में हैं, और उस पे चढ़ने वाला दान भी सरकार लेती है। अंदाजा है कितना पैसा चढ़ता है? अंदाजा है? कभी यह विषय नहीं हो सकता था, कभी यह डिस्कोर्स में नहीं आता था। हमारी माएं, बहनें, बेटियां अलग अलग मंदिरों में जाती हैं, मन्नतें मांगती हैं, अलग अलग तरह की मन्नत मांगती हैं, बेटा ऐसा पैदा हो, बेटी वैसी पैदा हो, जाने क्या क्या मांगती है। कोई सोने का मुकुट चढ़ा रहा है, कोई सब कुछ चढ़ा रहा है। कैन यू बिलीव दैट? इतने सारे राजनेता, इतने सारे संगठन, मैं आपसे सवाल पूछता हूं, जिनका यही काम है सुबह से लेकर शाम तक कि हमें सिर्फ समाज के लिए काम करना है, उसको अन्यथा मत लीजिए मेरी बात। लेकिन किसी ने इस पर ध्यान दिया कि यार ये कंपेन अगर चल जाती आज से 30 साल पहले, 40 साल पहले, तो उस वो किसी रिजल्ट पे पहुंचती आज? और हम तो गृहस्थ जीवन के लोग हैं, हम तो नौकरी वोकरी छोड़ के आए हैं, लेकिन जिनके पास ना नौकरी करना है, ना बच्चे हैं, ना बेटा है, ना कुछ है, ना बिजली का बिल देना है, उनके पास तो 24 घंटे टाइम है यार, वो तो ये कर सकते थे। आपके बच्चे को ब्राह्मण हो, ठाकुर हो, जो भी हो, उस पे पैसा नहीं है बेचारे पे, तो वो आईएएस की तैयारी नहीं कर पा रहा। इसलिए मैं ये जागृत कर रहा हूं कि इस हॉल में बैठे हुए प्रबुद्ध लोग, आपसे मेरी विनती है, करबद्ध विनती है, कि अगर मेरी बातों को आपको लगता है कि एक लंबी लड़ाई है जिसमें तत्कालिक कोई फायदा नहीं होगा, तो 5 लोगों को मेरी बात बताइए, और उनसे कहिएगा कि YouTube पे चले जाएं, हमारी टीम कोई पैसे वैसे के लिए नहीं चलाती है, लोगों तक उनको एजुकेट कर दें, वी सपोर्ट पुष्पेंद्र पुलिस नाम का एक चैनल चल, उन पे इन मुद्दों को और बारीकी से, ताकि आप हो सकता है यहाँ सुन के कुछ चीज़ें भूल जाएं, तो वहाँ आपको तार्किक तौर पे चीज़ें मिल जाएंगी।
एक आदमी 5 लोगों को बताए तो मेरा आना सार्थक है और जयश्री जी का यहाँ मुझे बुलाना सार्थक है, नहीं तो फिर होता है लोग सुनते हैं और ताली बजा के चले जाते हैं और फिर अपनी दुनिया में मस्त हो जाते हैं। आपके पास समय बहुत कम है। पूरे देश के मंदिरों पे जो हमारा दान दक्षिणा का पैसा आता है, इसके बारे में ना तो कोई सवाल उठाया, ना कोई खड़ा हुआ, ना कोई लड़ा, ना संसद में बोला, ना संसद के बाहर बोला, ना कोर्ट में बोला। बड़े बड़े ज्ञानी हैं, हमारा बच्चा पढ़ जाए, डिग्री ले, ऐसी बातों से उसे क्या करना है, और बाहर सेटल हो जाए। ये आज के बच्चों के लिए बता रहा हूं मैं, आज जो युवा पीढ़ी के लिए बता रहा हूं। एक लड़का IIT खड़गपुर का टॉपर, हमारे घर में कोई टॉप कर ले तो 3 दिन तक मोहल्ले वालों को सोने नहीं देते हैं, चलते फिरते बताते हैं, जगते बताते हैं। अरे वो तो सोते सोते दे देता था, इतना काबिल था। IIT खड़गपुर का टॉपर एक लड़के के यहां लग गई आग। आप सोचिए कि उसके माता पिता पे सोचिए कि उसने कभी अपने माता पिता से ये नहीं पूछा कि मैं इतना बड़ा टॉपर हूं, सब कुछ हूं, ये करूं। उसको एक दिन समझ में आ गया कि इसका कोई फायदा नहीं है। उसने सब कुछ छोड़ दिया और पूरे देश के अंदर एक ही काम कर रहा है कि जो मंदिरों पे जो चढ़ावा है, ये चढ़ावे की कीमत जानते हैं कितनी है? 2.5 लाख करोड़ से लेके 3.75 लाख करोड़ रुपया सालाना हमारे मंदिरों पे चढ़ता है, जितना पाकिस्तान का बजट नहीं है। हम उतना दान दे देते हैं। उस IIT खड़गपुर के लड़के ने सब कुछ अपना कैरियर छोड़ दिया और इस समय सुप्रीम कोर्ट के अंदर लड़ाई लड़ रहा है। उसका नाम है जे साई दीपक। मैं ये जिक्र जे साई दीपक का इसलिए नहीं करता हूं, क्यों नाम लेता हूं, इसलिए लेता हूं कि जे साई दीपक यहां नहीं पहुंचा। मेरी जिम्मेदारी है कि जे साई दीपक के पीठ पीछे मैंने जो उसने काम किया है, मैं उसको इतना कहूं कि लोग ताली बजाएं तो उसको लगे कि यार मेरी बात वहां पहुंच गई है, उसको ताकत लगे। जरूरी नहीं है कि वो सब जगह पहुंच पाएगा। अगर वो बड़ा काम कर रहा है, मेरा दोस्त है, नहीं दोस्त है, कितना करीबी है, नहीं करीबी है, कौन सी जाति का है, उसके काम की तारीफ करने से समाज में लोगों का मैसेज जाता है कि ऐसे काम करने वालों को लोग खड़े होकर सलाम करते हैं, लोग खड़े होकर ताली बजाते हैं, उनमें हिम्मत आए। 3.75 लाख करोड़ सनातनियों का हर साल पैसा सरकार लेती है और सरकार से जब यह पूछा गया कि ये आप लेके क्या करते हैं तो वो कहते हैं हम सेकुलर परियोजनाएं चलाते हैं। हमसे कहा सेकुलर रहो तो मजारों पे करोड़ रुपया चढ़ता है, सरकार नहीं लेती, गुरुद्वारों पे नहीं लेती, चर्चों से नहीं लेती, भाई तो हम ही देंगे। और फिर इसी देश के अंदर एक मैडम थी जो अभी भी हैं जिंदा, अल्लाह उनको सेहतमंद रखे, उन्होंने एक एजेंडा निकाला क्योंकि बड़ी मुश्किल से सरकार बची और फिर उनके पतिदेव चले गए और वो अकेली थी तो उनको लगा कि क्या किया जाए। तो एक वोट बैंक को कैप्ट बनाने के लिए कि कैसे इसको कैप्टिव रखा जाए, उन्होंने कहा कि भाई हम एक कमीशन बनाते हैं। और एक साहब पाकिस्तान से, जब डिवीजन हुआ उसमें पाकिस्तान से आए थे और वो मनमोहन सिंह भी वहीं से आए थे और वो साहब भी वहीं से आए थे। मनमोहन सिंह तो चले गए, प्रधानमंत्री हो गए। जो दूसरे थे पाकिस्तान पंजाब से आने वाले, वो दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हो गए, वो रिटायर हो गए। रिटायर को उनके अंडर एक कमेटी बनाई कि आप ये स्टडी करें कि देश में मुसलमान जो हैं वो दलितों से भी बहुत बदतर हैं, इकोनॉमिकली बहुत वीक है, उनकी हालत बहुत खराब है, इसलिए एक सर्वे करें और बताएं कि क्या हालत है। और वो एक एजेंडे के तहत हुआ और जो दिल्ली हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे वो रिटायर हो गए। रिटायर होने के बाद उनको एक काम सौंपा गया, उन्हीं का नाम था राजेंद्र सच्चर। फिर एक सच्चर कमीशन बन गया, उन्होंने रिपोर्ट दे दी क्योंकि एजेंडे के तहत रिपोर्ट आई थी। रिपोर्ट में बताया गया कि यहां भी पीछे हैं, यहां भी पीछे हैं, यहां भी पीछे हैं। अब ये जो पूरी फिल्म इंडस्ट्री में है ये किसकी किसी और की औलादे हैं ऐसा लगता है, तो वो तो इतने पीछे हैं बेचारे। इसलिए उस सच्चर कमीशन का 5.5 हजार करोड़ का बजट है और ये 5.5 हजार करोड़ का बजट क्या किस काम में दिया जा रहा है? चाय की दुकान खोलनी है, किसी को कोई दूसरी दुकान खोलनी है, वो सरकार पैसा 99.999% देती है जो वापस नहीं आता।
उनकी आर्थिक स्थिति ठीक कराई जा रही है। अब हम जब बोल रहे थे, और भी लोग बोले होंगे, बोलते बोलते इस दबाव के कारण वो 5,500 करोड़ से अब 3,500 करोड़ रह गया है। लेकिन वो भी क्यों है? भारत सेकुलर है। फिर एक नई कहानी इस देश में हुई कि ये जो मुसलमान हज करने जाते हैं और कांग्रेस उनको सब्सिडी देती है, हज में हज कराती है, तो मुझे लगता है कि हिंदू से ज्यादा दुनिया में कोई इमोशनल इडियट है नहीं। मतलब इतनी सेकंड्स में रिएक्शन देता है विदाउट उस पर एक मिनट का थॉट नहीं देता कि मैं क्या कहने जा रहा हूं, थोड़ा धीरे जल्दी बोलने में पता नहीं ऐसा ना हो कि पीछे ना रह जाऊं, किसी बात को समग्रता में उसकी गहराई तक जाने बगैर ना उस पर ताली बजानी चाहिए ना उस पर उसका विरोध करना चाहिए, लेकिन हम इतनी जल्दी खुश होते हैं। सब्सिडी से मिलती थी मुसलमानों को हज करने के लिए, सबने सुना, सरकार आ गई, सरकार ने सब्सिडी समाप्त कर दी। भाग क्या बात कर दी, महान आदमी से। फिर क्या हुआ, वो सब्सिडी कहां गई? वो सब्सिडी का पैसा माइनॉरिटी मिनिस्ट्री के पास चला गया, और फिर माइनॉरिटी मिनिस्ट्री को क्या इंस्ट्रक्शन दिया गया कि भारत का, देखिए मैं फिर कह रहा हूं, आई एम वेरी स्पेसिफिक, भारत का मुसलमान माइनॉरिटी को नहीं दिया गया, सच्चर कमीशन मुसलमान, हज कमेटी का पैसा मुसलमान। अगर माइनॉरिटी कहते तो चलो मानता कि उसमें 2-4 जैन को भी दे दिया होगा, बौद्ध को भी दे दिया होगा। कहा गया कि भारत का मुसलमान जो है ये भारत की व्यवस्था में कॉम्पीट नहीं कर पाता, तो आपने उस पैसे को दे करके ये कहा है कि मुसलमान बेटे और बेटियों को जो आईएएस बनना चाहता है उसे इसमें से 1,00,000 रुपया दिया जाएगा, और ताकि वो ट्रेनिंग करे, ट्रेनिंग करके आईएएस बने, और आईएएस बनके जो काम वो पार्लियामेंट में नहीं कर पा रहा था वो करेगा, और करीब 250 बन चुके हैं। ठीक है, 5 साल कोई जीतता था, कोई उल्टी सीधी हरकतें करता था तो आपके पास ताकत थी हराने की। और अपनी बात को सपोर्ट में मैं हरियाणा के चरखी दादरी नाम की एक जगह है हरियाणा में, मैंने हर चीज की मुझे इसलिए आपके सामने रखना पड़ता है कि आप कह दें कि ये मैंने कह तो दिया लेकिन इसका क्या। चरखी दादरी के अंदर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में एक मामूली सा विवाद हुआ हिंदू और मुसलमान, और ये टाइम्स ऑफ इंडिया की फ्रंट पेज हेडिंग है, किसी लोकल हिंदी अखबार ने नहीं छापी है। और वहां वो झगड़ा डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में गया, और डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के जज थे, उनका नाम था फखरुद्दीन। किस्सा छोटा सा है, यानी मैं सिम्टम बता रहा हूं आपको। उस झगड़े में उन्होंने सुना और उसकी प्रोसीडिंग लोकल कोर्ट से निकलते हुए दिल्ली पहुंची, और जज साहब ने, जिस जो हिंदू और मुसलमान का अलग अलग नाम थे इस कारण वो हिंदू मुस्लिम झगड़ा था, तो उस मुसलमान से जज साहब ने क्या कहा कोर्ट में, यही हेडिंग बनी कि तुझे पता था कि तेरा भाई जज की कुर्सी पर बैठा, तू इसको निकाल के 2 गोली मारता साले को, तेरा भाई यहां बैठा है। यही हेडलाइन थी टाइम्स ऑफ इंडिया की। वो इसी व्यवस्था से जब जज और आईएएस बनेंगे तो यही होने वाला है, इसलिए वो पैसा भी वहां है। अगर ब्राह्मण का बेटा गलती से गरीब परिवार का है उसके लिए कोई इमदाद है? तो अगर नहीं भी है तो सनातनी समाज से मेरी विनती है, हर जगह कहता हूं, ये लड़ाई जे साई दीपक जो लड़ रहे हैं, जब तक कोर्ट के माध्यम से, मैं फिर वही कह रहा हूं, कोर्ट तो कर भी देगा, लेकिन क्या हमारी मां बहने बेटियां पिता पुत्र मंदिर जाने के बाद इस पर रुक जाएंगे? वो तो नहीं रुकेंगे, क्योंकि उनकी तो आस्था है, क्योंकि ये तो काम के हिसाब से भगवान को रिश्वत देते हैं। बेटी का ब्याह हो जाए, 1 किलो सोना चढ़ाऊंगी, 1 किलो दाल नहीं है घर में। और अगर इस भगवान ने बात नहीं सुनी तो फिर दूसरे मंदिर जाऊंगी। 30-40 करोड़ देश में मंदिर हो, उनकी कमी पड़ गई तो फिर चांद मियां को भी बिठा के कहा मैं इसके पास भी जाऊं। आप मंदिर आस्था के कारण जाने का ढोंग मत कीजिए।
आप जब जाते हैं, जब दो काम आपके पास होते हैं और मंदिर से भगवान से आप प्रार्थना करती हैं मेरा ये काम हो जाए, उसी हिसाब से आप भंडारा और भोजन और चढ़ाते हैं। लार्जली होता यही है। मेरी सबसे विनती है कि इस युद्ध में जय साईं दीपक जो लड़ रहे हैं, वो लड़ाई कभी ना कभी उस पर फैसला आएगा, लेकिन जब तक फैसला नहीं आता तब भी और उस फैसले के बाद भी आप मंदिर जाएं, जिस मंदिर में जाना है जाएं, जो आपकी मनोकामना है वो माने, लेकिन वहां जाएं और पैसे न चढ़ाएं, दो बूंदी के लड्डू चढ़ा दें और पंडित जी से कहिए सरकार आए तो लड्डू ले जाएगी। लड़ाई के लड़ने का तरीका जो आपके हाथ में वो करिए। अब सरकार नहीं कर रही, जब करेगी तो करेगी, लेकिन आप अगर ये तय कर लें कि पूरे देश के अंदर 2.25 लाख से 2.5 लाख करोड़ रुपया अगर बचाना है तो हम बूंदी के दो लड्डू चढ़ा देते हैं, सरकार ले ले भाई। सरकार ये तो नहीं कहेगी कि आप दान दीजिए, नहीं देते दान, ही तो हमारा प्रेरोगेटिव है ना, कोई ये भी संविधान में लिखा हुआ है। तो लड़ाई को लड़ने का तत्कालिक तरीका बदलिए और इतना रुपया, यानी अगर ईमानदार होते हम हिंदू समाज के लोग तो कोई संगठन बनाते, कोई ट्रस्ट बनाते और उस ट्रस्ट में देश के प्रबुद्ध लोगों को, मूर्ख को नहीं, प्रबुद्ध लोगों को, उनको रखते और कहते कि साहब ये सारा पैसा उस ट्रस्ट में जाएगा और उनकी टीम पूरे देश में सर्वे करेगी, दलित का बेटा, ब्राह्मण का बेटा, जो जहां आईएएस बनने के लिए पढ़ना चाहता है उस ट्रस्ट से पैसा मिलता, एक पैरेलल इकोनॉमी आपकी खड़ी होती, एक हिंदू गरीब नहीं होता, एक हिंदू पढ़ाई के पैसे के कारण स्कूल जाने से नहीं रुकता। आपको सरकार दे न दे, सरकार आपके पैरों पे होती है। ये नहीं किया हमने, ये तो कर सकते ना, इसके लिए तो हमको संसद में कोई बिल नहीं पास कराना है, लेकिन हम क्यों करेंगे। अब वो साईं दीपक लड़ता रहेगा, वो एक बार फैसला आ भी जाएगा तो इंप्लीमेंट होने करने के लिए हर मंदिर में उसे पता ही नहीं होगा पंडित जी को कि पैसा कहां जाना है। तो ये अवेयरनेस तो आप कर सकते हैं ना। अगर आपको पंडित जी, मैं ये भी नहीं कहता कि वो जो बेचारा पंडित है जो अपने क्रिया काम करता है उसकी जिम्मेदारी, उसका भरण पोषण कितना होगा तय कर लीजिए मंदिरों के भाई, कि इन पंडित जी का 20,000 खर्चा आता है, 25,000 आता है, आप पंडित जी को वहां दीजिए मत, पंडित जी से पता ले लीजिए, उनके घर पहुंचा दीजिए, चार लोग अगर समझदार समाज के तैयार हो जाए कि भाई पंडित जी का 25,000 खर्चा आता है, हम जो चढ़ावा आएगा वो यहां रहेगा, इसमें से 25,000 देंगे, बाकी नहीं देंगे, मत चढ़ाइए ना तब तक ना। पंडित जी भी इंश्योर हो जाएंगे कि यार मेरा घर चल रहा है, और पंडित जी को बताया जाए ये लड़ाई लंबी है, जब ठीक ठाक हो जाएगी तो तनख्वाह ज्यादा कर देंगे आपकी। और आप कह रहे हैं कि नहीं सब बराबर हैं, सब बराबर हैं, मेरी समझ नहीं आ रहा कहां पे बराबर है। तो ये जो आठवें दर्जे के नागरिक हैं उसका कारण ये है कि आपको सच नहीं पता है। इसलिए आईएएस पीसीएस इन सब में बैठिए, इन सब में जाइए, लेकिन आप देखिए कैसा जुमला गढ़ा गया है, ये सब गवर्नमेंट सर्वेंट है। आप शब्दावली देखिए क्या है, ऑल ब्यूरोक्रेट आर गवर्नमेंट सर्वेंट। आपको भी सर्वेंट कहते तो कैसा लगेगा, ये क्यों वर्ड है, ये तब का वर्ड है भाई, आज का नहीं है। ऑल ब्यूरोक्रेट आर गवर्नमेंट सर्वेंट, चलो माना गवर्नमेंट के सर्वेंट है, लेकिन व्यवस्था क्या है कि ये गवर्नमेंट सर्वेंट धीरे धीरे, इनको कहा ये पब्लिक सर्वेंट है, फिर वो पब्लिक सर्वेंट हुए, फिर धीरे धीरे वो पार्टी के सर्वेंट हो जाते हैं। तो मुलायम सिंह ने कहा गोली चलाओ, तो नृपेंद्र मिश्रा जी के देखरेख में गोली चली और 250 कार सेवक मारा गया, क्योंकि वो पार्टी के सर्वेंट हो गए, पब्लिक सर्वेंट नहीं थे। तो नैरेटिव बदल गया ना। तो ये आईएएस पीसीएस जो बन रहे हैं ये थोड़ी थोड़ी पार्टियों के सर्वेंट बने घूम रहे, इसको गिरफ्तार कर लो, इसको मत गिरफ्तार करो, यही हो रहा है कि नहीं हो रहा है। तो कोई तो एक व्यवस्था सिस्टम ऐसा हो जो कम से कम न्यूट्रल दिखाई देता हो, इस भीड़ में शामिल होने से क्या करना है। एक आईएएस क्या करता है, एक पुलिस वाले को एक प्रोफेशनल ट्रेनिंग दी जाती है कि ये ट्रेनिंग होगी कि पुलिस में कैसे आपको दंगों को डील करना है, कैसे भीड़ को डील करना है, कब क्या करना। लेकिन आप सोचिए कि उस आदमी को जो मार्केट में खड़ा हुआ है, 500 लोगों की भीड़ है, वो पुलिस वाला जानता है कब लाठी चार्ज करनी है, कब हवा में गोली चलानी है, कब पैर में गोली मारनी है और कब सर में गोली मारनी है, उसको पता है ना, ही इज प्रोफेशनल। लेकिन एक दो कौड़ी का चवन्नी छाप नेता जब तक ऑर्डर नहीं देगा तब तक गोली नहीं चलेगी, और वो नेता इसलिए ऑर्डर नहीं देता कि जिस पे गोली चलेगी वो उसका वोट बैंक है। तो
तो आपकी व्यवस्था तो सड़ मर गई है ना, आप कहां हैं, कहीं हैं? और आपका सामना किससे, जिन्हें एक किताब के अलावा सारी किताबों से नफरत है। नालंदा जला दी उन्होंने, आज के बच्चों से कहो नालंदा जला दी तो वो पहले पूछेंगे नालंदा है कहां। चलिए उसको उनका उनका दोष नहीं है, लेकिन आज के बच्चों को बताना है कि जिनको किताब से डर लगता है कि अगर हमारी किताब से ज्यादा बेहतर किताब आ गई तो पता चलेगा कि जो आसमान से आई थी उसकी कोरियर कंपनी भी नहीं है। उस किताब के बारे में जब आप बात करें तो बच्चों से नालंदा का रेफरेंस में जिक्र करें और दिखा दें कि यह नालंदा थी। लेकिन इन बच्चों को, इस जनरेशन को अगर यह हादसा बताएंगे कि भाई फ्रांस में एक बच्चे ने को उसको कुछ गड़बड़ के कारण गोली चली और पुलिस वाले ने उसे मार दिया, यहां तक अपनी जगह पसंद आती है, उस पुलिस से लोगों की नाराजगी हो सकती है, यह भी समझ में आती है। लेकिन वहां तो 400 साल पुरानी लाइब्रेरी जला दी आपने, तो लाइब्रेरी से क्या दुश्मनी थी आपकी? आप पुलिस वालों के घर जला देते, कार जला देते, कुछ सब व्यवस्था में सरकार से लड़ते, लेकिन आपने तो फ्रांस की लाइब्रेरी भी जला दी। तो डर किससे है आपको? अपनी किताब, न जिसका अता न पता, पूछो कहां से आई, आसमान से आई। आसमान पे रामलाल का छापा खाना है वो भी नहीं मिल रहा, अहमद भाई का है वो भी नहीं मिल रहा, लेकिन किताब आसमान से आई है। और किताब माशाल्लाह, उस किताब को आप क्यों पढ़ेंगे? आप दुनिया की किताब पढ़ा लेंगे नहीं, उसे पढ़ लें, उसे पढ़ लीजिए, जिस दिन उसे पढ़ लेंगे उस दिन समझ में आ जाएगा। वो किताब ही है जिसके कारण हमारे यहां हमारे जो अपने संस्कार हैं, जो हमारी संस्कृति है, जो हमारी धरोहर है, हमारे यहां गुरुकुल में पढ़ने वाला हवाई जहाज उड़ाता है ना, गुरुकुल में पढ़ने के बाद हवाई जहाज कैसे उड़ाते हैं? उनके यहां मस्जिद में पढ़ने वाला एयरपोर्ट उड़ाता है, इतनी फर्क है। और वो कहते हैं ये हमारी किताब में लिखा है, उनकी किताब के बारे में वो सच बोल रहे हैं, लेकिन आप झूठे और मक्कार हैं, आप लालची हैं, डरपोक हैं, तो आपको लगता है नहीं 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 सब बराबर हैं, सारे हिंदू मुस्लिम भाई भाई और मस्जिद और मंदिर एक ही हैं। ये सबसे बड़ा गुनाह करते हैं, एकेडमिकली कह रहा हूं, मंदिर और मस्जिद एक नहीं है। क्योंकि मस्जिद जो है इस्लाम के अंदर, एकेडमिक इस्लाम की बात कर रहा हूं, पॉलिटिकल इस्लाम की बात नहीं कर रहा, उस किताब के हिसाब से मस्जिद सेक्रेट जगह नहीं है। प्रॉफिट मोहम्मद साहब जब अपनी जो पत्नी का बड़ा कारोबार था उनकी, जो उनकी पहली शादी हुई थी खतीजा से, उसके बाद भी जब वो जाते थे तो रास्ते में जैसे सराय बनती थी किसी जमाने, विश्राम घर मिलते थे ना, जो अहले भाई होलकर वगैरह जब इन जमाने को देखें 50-50 कोस पे लोग बैठ जाते थे, इसी टाइप की एक जगह पर जो अरब में थी वहां पे आके बैठ जाते थे लोग, वहीं सोते थे, वहीं खड़े होकर नमाज पढ़ लेते थे, वो 50वीं साल पहले तोड़ दी। इस्लाम में मस्जिद सेक्रेट प्लेस नहीं है, जैसे मंदिर है। हम मंदिर ऐसे, अब बात अलग है कि कुछ लोगों ने 2-4, 10-20 लोगों ने कर दिया हो तो मैं उसमें नहीं जा रहा, लेकिन जो मूल है मंदिर का, हम उस सभ्यता को मानने वाले हैं कि मंदिर बनाने के बाद उस पत्थर में, हमारी आस्था यह है कि उस पत्थर में प्राण प्रतिष्ठा की जाती है तब पूजा होती है। अब मूर्ख कहते हैं कि इसमें कैसे प्राण प्रतिष्ठा होगी, जब तुम जिंदा को मार देते हो तो तुम्हें नहीं पता चलेगा कि पत्थर में प्राण प्रतिष्ठा करने के लिए कौन कौन से मंत्र डाले जाते हैं, उनसे आपकी बातचीत नहीं हो सकती। इतना बड़ा पूरी दुनिया ने देखा कि प्राण प्रतिष्ठा क्या चीज होती है, आपका भाव है, आस्था आपका भाव होती है। ऐसा नहीं होता यूं करके आप नमस्ते कर लेते तो ऊपर से सोने की वर्षा होने लगती है। आप अपनी मां के बराबर मां को गाली दे सकते नहीं देते ना, कहीं लिखा हुआ डिक्शनरी में कि आस्था है हमारी। इसलिए मंदिर और मस्जिद एक नहीं है। मस्जिदों में कश्यप ऋषि की धरती पर जो मस्जिदें बनी उनमें बंदूकें मिली, उसमें हथगोले मिले, लेकिन हमारे किसी मंदिर के अंदर कोई बता दे कि वहां पे कोई एक अमरूद छीलने का चाकू मिल गया हो। और जो लोग कहते हैं कि देखिए साहब मस्जिदों के साथ ऐसा किया जा रहा है, अरे भाई कश्मीर में जब पाकिस्तान के टेररिस्टों ने चरारे शरीफ के अंदर घुस गए थे तब किसी मुसलमान ने नहीं कहा ये नापाक हो गई, वो भी तो अल्लाह के भेजे हुए थे, अल्लाह की मर्जी से ही तो आए थे। आप जवाब ही नहीं देना चाहते किसी चीज का,
आपको लगता है यार इस पे बोलेंगे तो कुछ, अरे यार क्या मतलब होता है? वैसे आप हर चीज पे बोलते हैं, पांच वक्त अजान होती है, पढ़ी आपने कभी, सुनी है कुछ एबीसीडी, पता है उसके बारे में? नहीं पता, हमारे लिए कंपलसरी थी। पांच वक्त की अजान में क्या बोलते हैं? मैं जज साहिबान से भी कहता हूं कि आप काले कोट पहने हुए हैं, आपने आपने लॉ की डिग्री ली हुई है, धारा कौन सी है नहीं है ये तो ठीक है, लेकिन आप इस्लाम पे और भगवान राम पे कब एक्सपर्ट हुए बताइए? उससे क्या लेना देना था आपका? वो हर चीज पे एक्सपर्ट है। अजान में पांच बार जो होती है उसमें कहा जाता है ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलल्लाह, अल्लाह के सिवा कोई दूसरा पूजा के लायक नहीं है। सेकुलर स्टेट में जहां लोगों के अलग अलग भगवान हैं, अलग अलग मान्यताएं हैं, लोग उनको मानते हैं, हम पांच बार धमकी देते हुए जहां जैनों के इतने सारे तीर्थंकर हैं, जहां सिखों के इतने दसवें गुरु हैं, आप उनको नकार रहे हैं और ये सेकुलर स्टेट में कर रहे हैं? इससे बड़ी हेट स्पीच हो सकती है? मैं कल अगर ये कहूं कि भारत में राम के सिवा किसी और की पूजा नहीं हो सकती तो ये हेट स्पीच में आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? सेकुलर स्टेट में, लेकिन वो कह रहे हैं पांच बार, लेकिन आपको तो ना पता है। हाँ ये जरूर नौटंकी आजकल होने लगी है, अजान हो रही है, दो मिनट अजान हो रही है, अजान का काम है मेरा काम, मेरा काम है, वो अपनी अजान दे रहा है, मैं अपनी अजान दे रहा हूं, क्यों करना है ये पाखंड भाई? मेरा बिलीव जिस चीज में नहीं है, नहीं है ना, क्यों जबरदस्ती मुझे अच्छा दिखने के लिए? मैं कहूं नहीं नहीं मेरा बिलीव, भाई आपका बिलीव है, इसमें नहीं है मेरा बिलीव, मेरा इसमें है और 100% है, आपका नहीं है, मत करिए। मैं आपसे भी नहीं कह रहा मेरे बिलीव को माने, लेकिन मैं आपके बिलीव को डिस्टर्ब नहीं कर रहा, आप मेरे बिलीव को कैसे डिस्टर्ब कर रहे हैं भाई? इस्लाम में मजार समझते हैं, मजार हराम है, हराम है, शब्द हराम इस्तेमाल कर रहा हूं, यह मैं नहीं कर रहा, पूरी दुनिया में घूम के देख लिए, ये मक्कारी भारत में, पाकिस्तान में, बांग्लादेश में है, कहीं नहीं है। प्रॉफिट मोहम्मद साहब उनकी मजार है नहीं, लेकिन भारत में एक्सप्रेस वे पर पीर बाबा मरता है, हर वाइटल जगह कोई ना कोई मजार है, यहां आर्मी का हेडक्वार्टर उसके यहां पे छोटी सी मजार है, लेकिन यहां मजार के लिए एक एक मजार, रेलवे स्टेशन पे मजार है, नई दिल्ली के रेलवे स्टेशन में मस्जिद भी है, मजार भी है। हम पिछले 50 साल से नमाज पढ़ रहे हैं, यूं करके निकल जाते हैं साइड, हमें कोई मतलब थोड़ी नहीं। लेकिन फिर मैं कह रहा हूं, अपने लिए अगर इस देश में की व्यवस्थाएं आज के दौर में भी कुछ ऐसा करती हैं, इसको आप हिंदू मुस्लिम नजरिए से समझिए, मुझे तो अपनी बात रखनी है इसलिए बताता हूं मैं, कि आपको बहुत कुछ आज की डेट में लोग जो लड़ रहे हैं, यानी लड़ रहे का मतलब है कि चाहे वो लीगल तरीके से लड़ रहे हैं, जो कुछ आपके हक में हुआ है, जो आपके हक में भी फैसले आए हैं, कम से कम भाई उनको तो जानो यार। ट्रिपल तलाक खराब खत्म हो गया, तीन शादियां समाप्त हो गई, उससे आपको क्या नुकसान और फायदा हो रहा था? आप तो पहले भी एक पे ही अटके हुए थे, अभी भी वही हैं, अल्लाह करे वहीं रहें, उन्हें करने दें तीन चार। आपकी अपनी स्लोगन है हम दो हमारे दो, उनका स्लोगन है हम दो हमारे दो, नहीं कहते वो, कहते हैं हम दो बाकी तुम गिन लो। तो अपनी अपनी समस्याओं को अपने हिसाब से लड़िए। आपके लिए देश की सुप्रीम कोर्ट के दो महान जज, उनका नाम मैं हमेशा आदर से लेता हूं, मैं इसलिए नहीं लेता कि वो दोनों हिंदू हैं, मैं इसलिए लेता हूं कि कम से कम इस व्यवस्था में, इस दबाव के होने के बावजूद भी लोग ऐसे हैं जो फैसले लीगली आपके हक में नहीं करते, लॉजिकली करते हैं, आप उन फैसलों को भी नहीं जानते। अब जज साहब का काम नहीं है कि वो आपको आकर के घर दर्जा करके शर्मा जी ये फैसला आपके लिए किया है, ये नहीं हो सकता। इसलिए मैंने शुरू में कहा कि हम सब एक मुर्दा कौमों की तरह घूम रहे हैं, हम यहां से उठेंगे वहां जाएंगे, वहां से उठे वहां जाएंगे, फिर शर्मा जी वर्मा जी को, वर्मा जी ठाकुर साहब को, एक दूसरे के खिलाफ खड़े हुए हैं। हम समग्रता के अंदर हमारे हक में कोई फायदा फैसला भी होता है तो हम उसको भी नहीं जानना चाहते। जस्टिस ए एन मिश्रा जी,
और जस्टिस अमिताभ रॉय साहब का। इतना बेहतरीन फैसला है। और अगर सनातनी हिंदू जागृत होता, लॉ अबाइडिंग तो वो है ही, लेकिन उस फैसले की अगर ये आग यहां लगी होती, ये यहां लगी नहीं है, हम नौटंकी करते हैं, हम बड़े कंसर्न है ना, हम कंसर्न नहीं है, हमें दिखना है ताकि लोग ये ना कहें यार देखो यार वो राष्ट्रवादी नहीं है, अंदर की आग। जस्टिस ए एन मिश्रा, जस्टिस अमिताभ रॉय ने एक फैसला किया और उस फैसले में 2018 का फैसला है, और फैसले में उन्होंने मालूम क्या कहा कि पूरे भारत में सार्वजनिक स्थलों के ऊपर जो भी रिलीजियस स्ट्रक्चर, डेलिबरेटली ही सेड रिलीजियस स्ट्रक्चर, ताकि मस्जिद कह देते तो अभी मसला दूसरा, जो भी पूरे भारत की सार्वजनिक भूमि पर, सार्वजनिक स्थलों पर जो भी रिलीजियस स्ट्रक्चर बना है उसे राज्य सरकारें डिमोलिश करें और डिमोलिश करके उसकी रिपोर्ट रेस्पेक्टिव हाईकोर्ट में जमा करें। कैन यू बिलीव दैट के बीच का कोई रास्ता ही नहीं छोड़ा उन्होंने कि ऑर्डर करा होता फिर बीच में से कोई एक नई PIL आ जाती। ये 2018 का है। किसी नेता, किसी ठेकेदार ने आपको ये बात बताई कि कम से कम यही करना कि सुबह टहलने जाते हो तो देखो सड़क पे कहाँ मजार बनी हुई है, कहाँ किसी ने कोई रिलीजियस स्ट्रक्चर बना रखा है। आप ये भी नहीं कर सकते तो कम से कम उस 10 लोग जो हिंदुत्व के नाम पे सुबह शाम घूम रहे हैं, DM के पास जाइए, चाय पीजिए, उससे कहिए कि साहब ये ऑर्डर है, आप इसको इम्प्लीमेंट करें, आप नहीं करेंगे तो हम कोर्ट में भेजेंगे। ये तो आप लॉजिकली डरा सकते हैं, आप नहीं कर रहे, आप चाहते हैं फैसला आ गया, अब हमारा तो नहीं काम है, अब सरकार करेगी, सरकार को यही काम रह गया, आप माहौल बनाएंगे तो सरकार करेगी ना। हल्द्वानी में जो आग लगी हुई है वो ऐसी नहीं लगी हुई, इसकी कैंपेन हमने हल्द्वानी से शुरू की थी, और छोटा राज्य है और हर आदमी देवभूमि कहता है, हमने कहा देवभूमि में शैतान कहां से आ गया है, भरमार है शैतानों की। उस फैसले के बारे में बताया, पब्लिकली बताया, मुख्यमंत्री का नाम लिया, वहां छोटा शहर है, छोटे स्टेट है, इस किस्म के प्रोग्राम होते नहीं है, वहां तक ये बात चली गई। और उसके बाद में हमारे एक साथी हैं, दोस्त हैं, बेहतरीन इंसान हैं, आप सब ने उनका नाम सुना होगा, देश भर में इस समय वो ज्ञान व्यापी का युद्ध लड़ रहे हैं, उनका नाम है विष्णु शंकर जैन। विष्णु शंकर जैन साहब को वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने फ़ोन किया कि ऐसे ऐसे पुष्पेन जी किसी फैसले के बारे में बता रहे हैं तो वो फैसला भिजवा दीजिए। उनको कागज़ गया, और कभी कभी समय भी ऐसा होता है, नेताओं की ज़रूरत भी होती है एक्शन दिखाने की, और चुनाव से पहले तो ज़्यादा ज़रूरत होती है क्योंकि उससे कुछ फ़ायदा भी हो सकता है, तो उनका फ़ायदा हो जाए तो हमको कोई दिक्कत नहीं है, हमें उनके फ़ायदे, हमारा एजेंडा है कि हमारा एजेंडा हो गया। उन्होंने किया, 4000 मज़ारें तोड़ दी उसमें चीफ मिनिस्टर ने। अरे जोर से ताली बजाइए। चार हजार तोड़ी, मैं कह रहा हूं उनका जो भी एजेंडा हो के इससे में फायदा हो, भाई सब फायदा लो, लेकिन ये आप सिर्फ बताएंगे सर लोग, मुझे मालूम है कि पुष्पेन जी वहां मजार बनी है, मैंने कहा बस अभी टिकट करा के वहीं जा रहा हूं, मतलब क्या मतलब यार, आज के तो भाई मजार बनी है तुमको बता दिया तो बताओ जाकर के, 10 लोग जाओ DM से मिलने, कोई कुछ नहीं करना चाहता। इसलिए आज के दौर में PN ओक साहब जैसे महान योद्धा, उनकी रिसर्च, उनके सर्वे, चाहे ताजमहल हो, अब ताजमहल प्यार की निशानी है, जाइए तो पता चलेगा तकलीफ की निशानी है, और हम ही ने बढ़ाया है, वो नहीं बढ़ाते इतना, हम ही ने बढ़ाया है। उनका कोई जोड़ा शादी करके ताजमहल देखने वाली पटिया पर नहीं बैठता, आपका बच्चा सबसे पहले जाता है, कमाल का बच्चा है आपका, बेटा बेटी महान है आपके, 4 दिन पहले शादी हुई है, ताजमहल देखने गए और ताजमहल देख के कह रहे हैं, और जिस लड़की के 2 दिन हुए बेचारी की शादी के, वो भी कह तुम भी बनवाओगे, और वो भी कह रहा है लौटने की टिकट नहीं है, वो भी पिताजी ने दी है, हाँ बनवाऊंगा। तो ताजमहल को प्यार की निशानी कर करके ऐसे लगने लगा कि अगर ताजमहल शादी के बाद नहीं देखा तो प्यार नहीं बढ़ेगा।
इसलिए नया नरेटिव बनाई है कि अगर भारत में प्यार की कोई निशानी है तो राम सेतु है। उसमें प्यार भी है, उसमें पुरुषार्थ भी है, उसमें त्याग भी है। तो आप जब इन नरेटिव को बदलेंगे तब जनरेशन को पता चलेगा कि हम कौन थे मेरे भाई। ये किताब साउथ इंडिया के हमारे बेहतरीन दोस्त, जेएनयू में प्रोफेसर, साइंटिस्ट, टेलीविजन पर अंग्रेजी में हिंदुओं और मुसलमानों को कुरान पढ़ाने वाले प्रोफेसर आनंद रंगनाथन ने लिखी। इस किताब का नाम है हिंदू इन हिंदू राष्ट्र एर्थ क्लास सिटीजन। मैंने उनके पब्लिशर से कहा कि माननीय इसको हिंदी में ज़रूर कर दें, क्योंकि अंग्रेजी वाले किताब पढ़ते हैं फिर उसके बारे में बताते नहीं हैं, हिंदी वाले पढ़ लेते हैं तो गली गली चिल्लाते हैं। तो हिंदी वाले पढ़ लें, ये किताब मार्केट में है, ये कोई 300-400 रुपये की किताब है, लेकिन मैं ये जानता हूँ कि आप 800 रुपये का टिकट लेकर के हकले की फिल्म देखने तो ज़रूर जाएंगे, लेकिन अगर ये 400 रुपये की किताब में कहूँ तो सोचेंगे इसमें भी कुछ हो। तो क्योंकि पब्लिशर बेचारा बेहतरीन इंसान है, हमारी बड़ी इज्जत भी करता है, तो मैं उनसे कहता हूँ कि कुछ कॉस्ट कम कर दो, तो कोई 200-250 रुपये में हमको दे देता है। तो मेरी कोशिश होती है कि जहाँ जहाँ जाता हूँ कुछ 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 लोग मुझे देते हैं, उसी से इस तरीके की किताबें ख़रीद करके मैं भिजवा देता हूँ कि कम से कम आज का युवा पढ़े, और पढ़ेगा तो उसके फैक्ट क्लियर हो जाएंगे, वो सुनी सुनाई बातें नहीं करेगा। और पीएन ओक साहब का रिलेवेंस फिर मैं कह रहा हूँ, उनके बारे में सच में कुछ बातें मुझे जयश्री जी आज ही पता चली कि वो पत्रकार भी थे, INA में भी थे और सरकारी नौकरी में भी थे, ये मुझे पता नहीं था। ये जो भी कुछ मेरी शक्ति है, जितनी मैं कर सकता हूँ मैं ज़रूर कहूँगा, लेकिन फिर मैं कह रहा हूँ अगर जैसे ताजमहल पे कोई किताब है उनकी तो क्रिप्स हो जाए, कट टू द सेल, छोटी छोटा हो जाए तो उसको करें। और अभी शुरुआत हुई है, 550 साल के बाद आपने अयोध्या में राम स्थापित किए हैं, और जब राम स्थापित होने लगेंगे तो शाहजहां भी उखड़ के चले जाएंगे, लेकिन समय लगेगा। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच। हेलो, एक्सक्यूज मी सर, सर वन क्वेश्चन इज फॉर यू सर। Sir, speech was excellent. Can we please once again applaud for him for his strength? Sir, try to understand my question. Sir, you earlier said that Indian Constitution is the photocopy of Indian Government Act 1935. But sir, one logic is given from the other side that this Indian Government Act 1935 is the conclusion of 3 roundtable conferences which was held sequentially in 1930, 1931 and 1932. And we all know that the single person who was present in these 3 roundtable conferences was B.R. Ambedkar. Yes. He took part in every discussion of 3 roundtable conferences. So their logic seems correct that this is not the photocopy of 1935 Act. So, sir, I want your opinion on this. Thank you. Hello. आपका कहना है कि 1935 की फोटोकॉपी नहीं है। देखिए, अंबेडकर जी ने कितनी कॉन्फ्रेंसेस में हिस्सा लिया, और अंबेडकर जी तीनों उसमें मौजूद थे, लेकिन अगर 1860 का पुलिस एक्ट आज भी चल रहा है, 1887 का पैंडेमिक एक्ट आज भी चल रहा है, तो कोविड तो पहली बार दुनिया में आया, लेकिन कोविड को जब डील किया जाने लगा तो
तो कहा गया कि 1887 का जो एक्ट है उसी के तहत होगा। कोविड की दवा अभी ढूंढी गई, अब जाकर के आपके संसद के अंदर ये इंडियन पेनल कोड को बदला गया। तो जितना आपका क्रिमिनल को है वो सब उसी जमाने का है, क्योंकि पुलिस की स्थापना क्यों हुई थी भारत में, पुलिस तो वही आपकी। पुलिस की स्थापना इसलिए हुई थी कि जो ब्रिटिशर्स भारत के अंदर इनडायरेक्ट रूल करते थे और डायरेक्ट रूल करते थे, जैसे मध्य प्रदेश में राजाओं के थ्रू होता था, जहां जहां डायरेक्ट रूल करते थे वहां लगान उनको वसूलना होता था। तो अंग्रेज जब जाते थे उनके खिलाफ वायलेंस होता था, तो बाकायदा इन थानों को बनाया गया, जिस पुलिस को आज आप देख रहे हैं, और इनका काम होता था जा करके वसूली करना। ये बात अलग है, अंग्रेज चले गए, वसूली आज भी हो रही है, ठीक है। तो मेरा कहना यह है कि अगर आप समग्रता में देखें, बहुत सारी चीजों में देखें, तो कानून उसी वही पुराने चल रहे हैं, उसमें बीच बीच में कुछ कुछ बदलता है, मैं ये कह रहा हूं। तो उसको लार्जर कॉन्टेक्स्ट में कहना हो तो अगर मैं उसमें फिर एक एक दो दो में जाऊंगा तो इट विल टेक टाइम। तो मैं ये कहता हूं कि भाई आपने भारत की संविधान जब बनाया तो ना यहाँ के जो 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 ट्रेडिशंस थे, जो कस्टम थे, जो वैल्यू सिस्टम था, वो तो है ही नहीं उसके अंदर भी। इसलिए आप जब मतलब जैसे हमारे यहाँ क्या है, अगर कोई आदमी गांव में कुछ बुरा काम करता था, मतलब छोड़ दीजिए इंडियन पैनल कोड को छोड़ दीजिए, तो क्या सजा होती थी? गांव के लोग उसे कहा जाए हुक्का पानी बंद कर देना, और उससे बड़ा क्राइम करता था तो गांव से बाहर कर देते थे उसे। तब तो सोसाइटी ठीक चल रही थी, तब तो बलात्कार नहीं हो रहे थे, लेकिन हाईएस्ट रेट है हमारे यहां। सिस्टम क्या है? तो जहां से हमारा आईपीसी आ रहा है, जहां से हम ले रहे हैं, वहां तो सारी जगह यही है। इसलिए मैंने प्रियम्बिल को कहा कि प्रियम्बिल में उस वक्त फिर भी अंबेडकर ने मने किया, लेकिन फाइनली सेकुलर आया। वर्ड हमारे यहां सेकुलर हो ही नहीं सकता, हम तो भाई कर्तव्य वाले लोग हैं। Even the flag was saffron at the time. मैं, वो मैंने कहा ना बहुत सारी चीजें हैं, इसलिए मैंने फिर बताया कि 46 में शपथ ली थी नेहरू जी ने पहले प्रधानमंत्री की, लेकिन आज के किसी आईएएस से पूछ लीजिएगा उसको नहीं पता होगा ये बात। भारत 15 अगस्त को आजाद हुआ, ये झूठ है सबसे बड़ा। तो मैं उसको कट शॉर्ट करके बड़ा नहीं करना चाहता था, इसलिए मैंने ये बात कही। अब वो उसमें जाता, उसमें तो आपको विष्णु बड़े बढ़िया जवाब देगा उसमें। तो आज भी भारत के अंदर कुछ भी यूनिफॉर्म नहीं है यार। आर्टिकल 30 और 25 है, वो कहता है कि माइनॉरिटीज अपने इंस्टीट्यूशन खोल सकते हैं और अपनी शिक्षा दे सकते हैं, यहां तक भी ठीक है, फिर है ना। लेकिन माइनॉरिटीज शिक्षा के साथ साथ अपनी मजहबी शिक्षा भी दे सकती है, एंड दे डिग्री इज रिकॉग्नाइज्ड बाय द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो मेरा गुरुकुल क्यों नहीं रामायण और महाभारत पढ़ा सकता, उसमें गीता क्यों नहीं पढ़ा सकता? तो ये मुझे क्यों नहीं दिया गया चांस? क्योंकि मेरी गिनती की वजह से मैं मेजोरिटी हूं, माइनॉरिटी मेजोरिटी तो सरकार में देखी जाएगी ना, समाज में देखी जाएगी कि सब समाज में हिंदू ज्यादा हैं इसलिए ये लॉ बना दो। तो बाकी जो बनाए आपने, मैंने कहा जैसे माइनॉरिटी कमीशन बना, माइनॉरिटी मिनिस्ट्री बनी, सच्चर कमीशन बना, वफ बोर्ड बना, तो भाई ये तो वन साइडेड है। वफ बोर्ड मालूम है क्या है? मोर लेस कुछ आइडिया है आपको? ये वफ बोर्ड के मानने वाले हैं, वफ का मतलब समझते हैं? नहीं, वफ एक टर्म है जिसका मतलब होता है वसीयत कर देना, दे देना, दान कर देना, और उसमें शब्द जो वफ है वो इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू से आया है कि आपने अपनी सारी जमीन जायदाद अल्लाह को दे दी, राइट? तो अब आपने अल्लाह को दे दी, अब अल्लाह तो है नहीं फिजिकली, अब वापस चाहिए, साइन कौन करेगा? तो ये फ्रॉड भारत में, पाकिस्तान में चला, सऊदी अरब वगैरह में कुछ भी नहीं ऐसा। वफ के तहत ये कहा गया, विद ड्यू रिस्पेक्ट टू यू, एंड इट वाज 1995 में नरसिम्हा राव सरकार में अमेंडमेंट हुआ, और 2013 में जब ये जो है ना आजकल राष्ट्रवादी बहुत घूम रहे हैं, और अभी फिर आएंगे 24 में आपके पास, इनकी गिनती 123 थी, एक नहीं बोला, और जब पार्लियामेंट लाइव होता था। वफ बोर्ड का कानून पास हुआ, दुनिया के किसी छोटे से छोटे देश में आपको नहीं मिलेगा कि ऐसा कानून भारत में, महाज्ञानी करोड़ों साल की परंपराओं को चलाने वाली भट्टी से निकल के जाने वाले लोग बैठे हुए थे, उनका मुंह नहीं खुला, ना अंदर ना बाहर,
ना समाज में कोई डिस्कोर्स हुआ इसके बारे में, यार ये क्या चीज है भाई, समझाओ। हम महंगाई पे, हम मोदी पे, हम इस पे उस पे घंटों करते हैं, लेकिन इस कानून के तहत संसद में ये पास हुआ कि ये जो हॉल है, ये हॉल किसी का होगा, किसी सरकार का होगा, किसी व्यक्ति विशेष का होगा, किसी संगठन का होगा, इस हॉल के कागजात होंगे, पानी का बिल, बिजली का बिल, कोई तो गारंटी होगी ना भाई, हमारा हॉल है या आपका पर्सनल मकान है जिसमें आप रहते हैं, आपके पास सारी चीज़ें हैं। संसद में ये कानून पास हो गया, डिबेट नहीं मिल रही मुझे, कोई बोला हो इस पे दो लाइन भी। कितनी साइलेंस थी 2013 में, कितने मक्कार और स्वार्थी लोग थे। मुझे दूसरों से शिकायत नहीं है कि दूसरों को तो गाली देना आसान है, जिनको आप कह रहे हैं ये तो हमारे थे भाई, इनको तो राष्ट्र की कण कण की चिंता है, मैं आज की इस बात नहीं कर रहा। आज के लोग दूसरे लोग हैं, इसलिए बहुत लोगों के पेट में दर्द है जो अपने हैं, मैं उनकी बात कर रहा हूं जो बड़ी बड़ी बातें करते थे। कानून पास हो गया कि ये जो हॉल है ये किसी का है। दो वफ बोर्ड, वफ बोर्ड इज ए प्राइवेट बॉडी, जैसे आप कोई एनजीओ बना लें, उस बोर्ड के दो लोगों को सिर्फ ये कहना है कि ये हॉल वफ की जमीन पे बना हुआ है। आपको लगेगा किसी पागलों जैसी बात कर रहा हूं, क्या मजाक की बात कर रहा हूं। वो ये कहेंगे कि ये जो हॉल है ये वफ की जमीन पे बना हुआ है, और कहां कहेंगे आपको नहीं बताने आएंगे, वो इस एरिए के अंदर जो भी कॉम्पिटेंट पुलिस की जगह होगी वह एक कागज लेके देंगे, ये जो यशवंत राव जी के नाम से जो हॉल है ये वफ बोर्ड की जमीन पे बना हुआ है। तो संविधान, पार्लियामेंट ने जो अधिकार दिए हैं, मैं बात कर रहा हूं, संविधान ने ये कहा है कि वो पुलिस वाला यहां आएगा, यहां जो भी मालिक वाले उसको ढूंढेगा, यहां ये बोले ये वफ की जमीन पर बना हुआ है, तो वो बेचारा ही कहेगा भाई साहब कैसी बात कर रहे हो, मेरे दादा परदादा, अगर छोड़िए ये आपको 24 घंटे में खाली करना है। वो कागज दिखाएगा, वो पागल हो जाएगा दिखा दिखा के, वो कहेगा मुझे नहीं देखने हैं क्योंकि बिल में पास हो गया है, आप कागज दिखाएंगे, कागज नहीं देखना है आपको। 24 घंटे से 48 घंटे के अंदर पुलिस आपको इनक्रोचर, घुसपैठिया इस हॉल में डिक्लेयर करेगा और धक्के मार के निकाल देगा और इसमें ताला लगाएगा और इसकी चाबी वफ बोर्ड को दे देगा। फिर संसद में इसी का जो दूसरा क्लॉज है वो ये पास हुआ है, पूरी संसद में एक से शिखंडी बैठा हुआ था, माफ करना सर यार, आई एम टू बैड, एक लफ्ज नहीं कोई बोला यार। उसी के अंदर ये कहा गया कि ये जो बेचारा मालिक है जो बाहर सड़क पे बैठेगा तो ये कहां जाएगा, तो एक बड़ी स्वाभाविक सी बात है, कोर्ट जाएगा। आप हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट नहीं जा सकते। संसद के पास हुए बिल में यह कहा गया कि वो जो वफ बोर्ड है उस वफ बोर्ड के अंदर एक ट्राइब्यूनल बना है और उस ट्राइब्यूनल के पांचों लोग मुसलमान होंगे, जो उस एरिया की मस्जिद होगी या मजारों का मुतवल्ली होगा वो भी उस बोर्ड में होगा। उन ट्राइब्यूनल के सामने आप अपनी अर्जी लगाएंगे कि ये मेरा घर है, इसके ये कागज है। यानी जिस आदमी ने सुबह आपका कत्ल किया है शाम को आप उसी से न्याय मांगने जा रहे हैं। और आपकी गलतफहमी के लिए ये बात और साफ कर दूं, इसको ढूंढिएगा जाकर के, विकिपीडिया पे ढूंढ लीजिएगा, गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, और अगर किसी पे नहीं मिल रहा हो तो इस पे मैंने एक सेशन पूरा सुप्रीम कोर्ट के वकील विष्णु शंकर जैन के साथ किया है। आज तक देश में ये जो टोटल भूमि है, जिस भूमि पे सगे भाइयों में 50-50 साल मर्डर हो रहे हैं, घरों में 20-20 साल तक मुकदमे चल रहे हैं, घरों में इतनी इतनी सी जमीन के लिए भाइयों में 50 साल से मुकदमे चल रहे हैं, उस जगह पे ये पास हो गया है कि आप उस जमीन के बाद आप बाहर सुप्रीम कोर्ट में जा नहीं सकते, वहां जा नहीं सकते। भारत की जो टोटल लैंड एरिया है उस टोटल लैंड एरिया पे सबसे बड़ा कब्जा रेलवे का है, फिर डिफेंस का है, तीसरे नंबर पर भारत भूमि वफ के कब्जे में है। और भारत भूमि वफ के कब्जे में है तो वफ एक तरफ, वफ में पुरानी मस्जिदें, पुराने किले और जो जो जगह उन्होंने पिछले 70 साल से जो पाकिस्तान चले गए उनके मकान, वो सब उनके कब्जे में है। और ये ताकत पूरे देश में इतनी दे दी है कि तीसरे नंबर पर वफ के पास जो जमीन है तो हिंदू यहां से कंफ्यूज होता है, मतलब बस ये जो भाईजान
22 करोड़ हैं वो अलग जमीन पर रह रहे हैं। बताओ मुझे, अगर आपकी जमीन ही नहीं है तो आप IAS और PCS बन के करने क्या कहा वाले हो? यही तो होगा ना कि आप सरकार का आदेश मानेंगे, तो आपसे पहले और आपके बाद भी IAS PCS थे। जो पब्लिक सर्वेंट थे वो धीरे धीरे पार्टियों के सर्वेंट हो गए। तो हम जैसे लोगों को भी नहीं बताया, न ब्यूरोक्रेट बता रहा, न नेता बता रहा, न संसद बता रही, न समाज सेवक बता रहे, न हिंदू ठेकेदार बता रहे, न कोई, तो कौन बताएगा मुझे यार? जो कहेगा वो ठीक है भाई उनका काम है, कोई तो बताएगा ना। और ऐसा ऐसा कमाल की घटना है, एक तो घटना अभी आपने रिसेंट डेज में सुनी होगी, एक 2000 साल पुराना मंदिर साउथ में, वो कहते हैं ये वक्फ बोर्ड का है, इस्लाम 1400 साल पहले आया, उन्होंने उसको कहा और मान लिया। भाई कोई तो कंटेस्ट करेगा कि नहीं करेगा? हम कंटेस्ट पब्लिकली इसलिए कर रहे हैं कि कोई तो बताएगा, दिल्ली के अंदर पुलिस आपकी, चाहे पुलिस चाहे किसी की सरकार हो लोकल, लेकिन पुलिस आपकी होती है। 350 मकान खाली करा दिए गए, चले गए। राष्ट्रपति भवन जो है वफ की बोर्ड पर बना हुआ है, वो अपनी ताकत के हिसाब से तय करेंगे कि कब क्लेम करना है। उन्होंने अंबानी की कोठी पे क्लेम कर रखा है, अंबानी के लोग आते हैं, वो मिलते हैं, कुछ पैसा देते हैं, वो चले जाते हैं, उनको अंबानी की जमीन थोड़ी नहीं चाहिए। जब तमे आएगा तब लेंगे। जिस ताजमहल की बात आप कह रहे हैं ना, वो ताजमहल वक्फ बोर्ड के पास चला गया। अब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की टीम है, वो रखरखाई करती है, सब देखती है, पैसा वहां जा रहा है। इसलिए जब हमारा विष्णु शंकर जैन खड़ा होता है सुप्रीम कोर्ट के अंदर, तो कोई टिकट उसको लड़ना पड़ता है ना, तो उनके पास तो वकील नहीं है। इसलिए मैं कहता हूं कि अगर आपका अपना बेटा नहीं है और आप में राष्ट्र के प्रति है, तो पड़ोसी के बेटे को अपना बेटा समझ के उसकी मदद कर दीजिए। ये नहीं हमने किया, इसलिए आज हम जो लड़ाई हारते हैं उसका कारण समझिए। आर्टिकल 35 है, देश को नहीं पता था। जस्टिस दत्तू साहब की अदालत में हमने कंटेस्ट कराया, देश के जाने माने वकील हैं, बहुत बड़े वकील हैं, सत्ता उनको जानती है। उनसे हमने कहा कि भाई इसमें आप करिए, उन्होंने पिटीशन डाल दी, HL दत्तू की अदालत में वो एक्सेप्ट हो गया। वो नोएडा में रहते थे, तो एक टैक्सी से आ जाते थे, ओल्ड आदमी थे, लंडन आदमी, अभी जीवित थे। वो बेचारे चले गए बैंगलोर, डेट पड़ती थी सुप्रीम कोर्ट में। हमारा एक साथी उसी में, उसका जीवन चला गया, वो आपके महाराष्ट्र के पुना का रहने वाला था। अब हम लोगों के बीच में नहीं, उसी ने लड़ाई शुरू की थी। अब वो बेचारे बंगलोर से आते थे तो टिकट के पैसे के लिए चंदा करते थे। आज आपके सामने जो शत्रु का वकील खड़ा है, वो अपने समाज में अच्छा वकील नहीं पैदा कर पाए, लेकिन एक हियरिंग के 25 लाख रुपए कपिल सिब्बल को देने की उनकी ताकत है, और वो फिक्सर है। तो आपकी लड़ाई कहां है? आप गिनती में हैं, पैसा है, लेकिन सोने मुकुट पर चढ़ा रहे हैं। जो आपका घर, आपकी भारत माता चली गई है, उसके लिए कोई पूछ रहा है, ना कोई लड़ रहा है, ना कोई बोल रहा है, ना कुछ कह रहा है, बस सुन रहे हैं, अच्छा ठीक है, बस सब टिकट पाने की धुन में है। टिकट मिल जाए, 2 कमरे के मकान से निकले, 12 कमरे के मकान में है, यही राष्ट्रवाद है, यही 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 समाज सेवा है। होंगे 2-4% लोग कर रहे होंगे, लेकिन कहां है भैया? आपकी भूमि नहीं, आप करोगे क्या? मैं ये कह रहा हूं कि आप जिन बातों को कह रहे हो, अगर आप उसको समग्रता में देखोगे तो कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट आपको बताएगा। मैं तो कुछ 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 पॉइंट बताता हूं भाई। माइनॉरिटी में आप कहते हैं भारत सेकुलर है, तो फिर ये अलग से एजुकेशन क्यों है भाई? हम कह रहे हैं कि गीता पढ़ाई है स्कूल में, तो नहीं साहब ये तो कम्युनलिज्म है। तो कुरान पढ़ाया जा रहा है वो सेकुलरिज्म है। आप सोसाइटी को बांट रहे हैं ना। मुझे बताइए किस मंदिर में किस ब्राह्मण ने, किसी मंदिर में किसी ब्राह्मण ने लाइन में लग के जो आदमी प्रसाद देने आता है उससे कहा तुझे नहीं दूंगा, तू दलित है? कहीं सुनी ये घटना आपने? इस देश में सनातनी हिंदू समाज का जो ताना बाना है, इतना खराब होने के बावजूद भी, इतनी इसमें कमियां होने के बावजूद भी, ऐसा नहीं हुआ। इस देश के संविधान ने बताया कि आप ब्राह्मण हैं, आप ठाकुर हैं, आप बौद्ध हैं, आप फलाने हैं। किसी कॉलम में पूछा आज तक आपसे, मुसलमान से पूछी किसी ने जाति क्या है आपकी, अंसारी कौन है, कुरैशी कौन है, सैयद कौन है, ये तो नहीं पूछते। आप ही से क्यों पूछते हैं? संविधान पूछता है ना आपसे।
किसने कहा? संविधान लिखवाए, आपका धर्म क्या है? हिंदू, खत्म कहानी। ये तो डिवीजन आप ही ने किया, और ये आपने क्या किया? ब्रिटिशर्स ने किया। आपका 1931 का आखिरी जो कास्ट सर्वे है वो तो ब्रिटिशर्स ने किया, उससे पहले तो होता नहीं था। और ये सर्वे शुरू क्यों किया? 1857 के युद्ध में बुरी तरह से मारे गए थे, तब उन्होंने जो सबसे ताकतवर आपकी संस्था थी उसको उन्होंने तोड़ा, कास्ट में डिवाइड किया आपको, कास्ट सर्वे हुए, और वो आज भी चल रहा है। और आज भी एक पार्टी जो है कास्ट सर्वे कराने में पगलाई से घूम रही है, क्योंकि उसे सत्ता में आना। मैक्स मुलर वाज ब्रिलियंट, दैट्स व्हाट आई एम सेइंग। बट वो तो चल तो आज भी रही है ना। आज जो लोग उस 1885 में जो इंडियन नेशनल कांग्रेस बनी थी, जिसके फाउंडर ए ओ ह्यूम थे, उनके वारिस तो आज भी खुल के कह रहे हैं, क्या कहते हैं कि हमें जाति का सर्वेक्षण कराना है। तो व्यवस्था तो वही है, शक्ल ही तो बदली है ना। तो मैकमौले की नाजायज संतानें आज भी है, क्या करोगे आप? तो वो जो बात आप कह रहे हो मैं उसको मानने को तैयार हूं, लेकिन आप जब पढ़ोगे ना उसका बहुत डिटेल, बहुत गंदगी है उसमें, बहुत गंदगी है। अब यहां से कह देंगे तो राइम पुष्पेन जी ने संविधान का विरोध किया, ये सब नौटंकी हो जाएगी। सॉरी यार, थैंक यू। सैटिस्फाइड विद द आंसर्स? थैंक यू सो मच। Sir, your enlightening words have left an impact on all of us. I'd like to thank the audience for the question-answer session as well. I now call upon Mr. Vilas Vaidya, Secretary of the Institute for Rewriting History, to present our chief guest with a memento. It is rightly said, perhaps nobody has changed the course of history as much as the historians. These words have continued to ring true throughout the course of historiography. In changing the narrative, historians have marred history with discrepancies and faults. Mr. P.N. Oak built this institute from the ground up in an effort to lift the pall of farce that has veiled our truth. As India begins a new chapter in this Amrit Kal, let us create a nation where the clear stream of reason has not lost its way into the dreary desert sand of dead habit. History is sacred, to alter it is sacrilege. The farce that is disseminated in the name of our history must be exposed for what it is, a sheer fabrication. This fog of debasement must dissipate, and we request your agency in clearing it once and for all. I now invite Mrs. Aditi Joshi to present the vote of thanks. The Indian society is changing. It is morphing into a more mature version of itself. Change is the only constant, and it is the certainty of change that highlights the need for us to adapt. One major transformation in our society is the attitude of youth. They are inquisitive, they respect the truth and value the past. They appreciate authenticity, and it is this resource that we wish to tap into. We are at a critical juncture. The stories we tell our children will shape tomorrow's world. Increased exposure has accelerated the spread of ideas, notions, and stories alike. In a sea of information, some authentic, some inaccurate, we must ensure that the waters do not become muddy. In adapting to the Internet of Things, we have created a website for this institute with the aim of furthering true stories and accounts of our history. To have it inaugurated at the hands of an eminent personality like Mr. Pushpendra Kulashreshtha ji is a true honor. It speaks volumes when someone as involved in presenting true facts before the press and media consolidates and endorses a cause like our own. This cause is one that has the potential to achieve the coveted historical truth. We are confident that our founders' work will serve as the stepping stone for countless other discoveries in the spirit of authenticity. I would like to take this opportunity to express my heartfelt gratitude to our honorable chief guest, Mr. Pushpendra Kulashreshtha ji, Mr. Narasimha Rao ji,
and to everyone who have graced today's event with their presence. I would like to thank Saraswat Cooperative Bank for their cooperation and the staff of Yashoda for their support. The contribution of family and friends to the event has been invaluable. I would like to thank Mr. Santosh Oak for his steadfast commitment to the cause. Today's program was the brainchild of Mrs. Jayashree Vaidya, who has worked tirelessly and unwaveringly with the support of Vilas Vaidya for the Institute. Hats off to their dedication and countless efforts in making this program a success. Thank you and namaste.